this topic in various segments. First, I will discuss with respect to financial statements. Then I will discuss certain aspects of company's audit report order. Then I will discuss what kind of questionnaire as auditors we should send to the client regarding COVID impact. And lastly, I will discuss disclosures in notes to accounts with respect to COVID impact. So what I have done is I have not made this slide theoretical. It is a totally practical oriented approach. We'll discuss all the issues through case studies. So I will discuss financial statements issues first of all. I'm going to start commonly observed non-compliances with respect to financial statements. All these issues somehow are observed by ICAI through its various publications. So let us have the discussion on these very issues. First is inventory. So there was a company, while preparing its financial statements and while framing its accounting policies, this company, namely Company X, has used the following words in notes to accounts. Inventories are valued using weighted average cost method or specific identification method as applicable. The question arises whether accounting policy has been disclosed properly. आपके सामने क्वेश्चन है, सामने जो भी चर्चा आज हम करेंगे वो केस स्टडीज के जरिए क्वेश्चंस के जरिए करेंगे। तो एक कंपनी है, कंपनी एक्स, इसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में नोट्स टू अकाउंट्स में लिखा गया कि इन्वेंट्री की पॉलिसी हमारी इस प्रकार से है, इन्वेंट्रीज आर वैल्यूड यूजिंग वेटेड एवरेज कॉस्ट मेथड और स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन मेथड एज एप्लीकेबल। क्या ये पॉलिसी ठीक है? यू कैन पुट योर रिप्लाइज इन चैट विंडो एज वेल। इज दिस पॉलिसी राइट? Answer is no, this policy is not right, because if you see this policy, it's a general policy and our accounting standard 2 or agar hum Ind AS kar rahe hain, the Ind AS 2 and schedule 3, they put together collectively what they say that accounting policy should be given on specific items of inventory. So because inventories ho sakti hai raw material, work in progress, finished. So in sabhi ke liye mujhe likhna hoga that inventories are valued in this very manner. For example, when I will be putting inventory policy, I will be writing the company values the inventory of the following items with respective methods. So number one, raw material, uski policy de denge. Number two, work in progress, uski policy de denge. Number third, finish, uski policy de denge. So we cannot give a blanket policy. Aapke saamne jo ye red highlighted words likhe hain, blanket policy hai. Hum blanket policy nahi de sakte, hume item by item policy deni. दूसरा इशू देखिएगा, कोविड इंपैक्ट की जरा बात करते हैं। तो इन्वेंट्री को लेकर कोविड इंपैक्ट क्या हमें इस बार ध्यान रखना है? सो लेट अस अज्यूम अ सिचुएशन द गुड्स वर इन ट्रांजिट फ्रॉम चेन्नई टू दिल्ली और इफ इट मार्च द ट्रक कैरिंग वाज नॉट अलाउड एंट्री इन दिल्ली एंड हेंस द स्टॉक वाज नॉट अनलेडन एट द कंपनीज प्रीमाइसेस। सो लॉकडाउन हो गया था जिसकी वजह से जो चेन्नई से दिल्ली माल आ रहा था उस ट्रक दिल्ली में एंट्री नहीं मिली और बॉर्डर पर इसको रुकना पड़ा। हाउएवर द कैरियर प्रिजर्व्ड एंड हैंडल्ड गुड्स एंड हेंस रेज्ड एन एडिशनल इनवॉइस ऑन द कंपनी फॉर रुपीज एक्स ड्यू टू दिस कंटिंजेंसी। और द क्वेश्चन अराइजेस वेदर रुपीज एक्स विल बी कंसीडर्ड एज पार्ट ऑफ इन्वेंट्री कॉस्ट। सो 31 मार्च को जो माल आपके गोडाउन में नहीं पहुंचा, आपकी इन्वेंट्री खत्म नहीं चुका है एज गुड्स इन ट्रांजिट, तो जो खर्चा गुड्स कैरियर एजेंसी ने किया उस माल को प्रिजर्व करने के लिए, हैंडलिंग करने के लिए, तो जो खर्चा उसने किया उसका उसने सेपरेट बिल रेज कर दिया आपको, और जो बिल का अमाउंट था मान लेते हैं वो रुपीज एक्स था। तो सवाल ये उठता है जो प्रिजर्वेशन एंड हैंडलिंग कॉस्ट का बिल गुड ट्रांसपोर्ट एजेंसी ने आप पर रेज किया है, क्या वो इन्वेंट्री कॉस्ट का हिस्सा माना जाएगा? दैट इज अगेन एन इशू whether the cost incurred for preservation and handling of the goods due to lockdown situations at the border will be considered as a part of inventory cost. Answer is no. The reason is, jo ye cost incurred hui hai, it is a kind of abnormal cost. And abnormal costs are not made a part and parcel of your inventory cost. So, agar aap AS2 dekhenge ya Ind AS2 dekhenge, to uske hisab se, jo ye extra cost incurred hui hai, preservation cost and handling cost, ye abnormal cost hai. Aur isi cost ko aap inventory cost ka hissa nahi banayenge. तो हमें ये ध्यान रखना है कि अगर आपका क्लाइंट है कोई और ऐसी कोई कॉस्ट इंकर हुई है तो इन्वेंट्री कॉस्ट में शामिल ना हो, अदरवाइज इन्वेंट्री इन्फ्लेटेड हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ए कंपनी इज एंगेज्ड इन बिजनेस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग एंड सेल ऑफ फार्मास्यूटिकल्स फॉर मार्केटिंग इट जनरली इन्वॉल्व्स अ डिस्ट्रीब्यूटर से एजेंट और स्टॉकिस्ट।
agent will get commission various percentages based on collection period, say various period buckets. The sooner the collection, the more the commission percentage. The company also provides cash discount to its customers. The earlier the payment, the more the cash discount. तो अभी क्या हो रहा है कि की बात भी है और डिस्काउंट की बात भी है. जो कमीशन दी जानी है वो कमीशन दी जाएगी जब पैसा कलेक्ट हो जाएगा. ऐसे ही जो डिस्काउंट कस्टमर्स को दिया जाएगा वो जब दिया जाएगा तब कस्टमर्स पेमेंट कर देंगे. तो ये सेकंड लास्ट रो देखें तो लिखा भी है इसमें, कमीशन एंड कैश डिस्काउंट शैल बी पेबल अपॉन रियलाइजेशन ऑफ सेल प्रोसीड्स. अब कंपनी की अकाउंटिंग पॉलिसी क्या है? द कंपनीज अकाउंटिंग पॉलिसी इज टू मेक प्रोविजन फॉर कमीशन और कैश डिस्काउंट व्हेन रेवेन्यू इज बुक्ड. तो जैसे ही आपने सेल्स की अकाउंटिंग अपनी बुक्स में डाल दी, क्या तभी हम इस कमीशन को खर्चा और डिस्काउंट को रिकॉग्नाइज कर लेंगे? शैल बी रिकॉग्नाइज दिस कमीशन एंड डिस्काउंट इन द बुक्स ऑफ अकाउंट द मोमेंट सेल्स आर बुक्ड और रेवेन्यू इज बुक्ड. आंसर इज नो. इसका सिंपल सा रीजन क्या है कि अभी के ऊपर कोई ऑब्लिगेटिंग इवेंट ही नहीं आया. जब तक पैसा आ नहीं जाएगा तब तक ऑब्लिगेटिंग इवेंट क्रिएट नहीं होता आपके ऊपर. मीनिंग देयर बाय द प्रेजेंट ऑब्लिगेशन इन रिस्पेक्ट ऑफ कमीशन एंड कैश डिस्काउंट टू एजेंट्स एंड कस्टमर्स रिस्पेक्टिवली अराइजेस ओनली अपॉन रियलाइजेशन ऑफ सेल प्रोसीड्स. हेंस द करेक्ट अकाउंटिंग पॉलिसी इज टू रिकॉग्नाइज लायबिलिटी फॉर कमीशन एंड कैश डिस्काउंट वंस सेल प्रोसीड्स आर रियलाइज्ड. देयर इज नो नीड टू क्रिएट अ प्रोविजन फॉर कैश डिस्काउंट एंड द कमीशन व्हेन रेवेन्यू इज बुक्ड. तो ये वाला जो सिनेरियो है ये एक्सपर्ट एडवाइजरी कमेटी का भी ओपिनियन रहा कि आप इस तरह के प्रोविजन नहीं बनाएंगे जब तक कि सेल्स रियलाइजेशन नहीं हो जाता. तो इन दैट वेरी केस जो कंपनी ने पॉलिसी बना रखी है पॉलिसी ठीक नहीं है. तीसरा इशू देखिएगा, जनरली ये वाली जो बात अभी हम करने वाले हैं, आई हैव सीन दिस वेरी सिनेरियो इन मोस्ट बैलेंस शीट्स एंड कंपनीज आर पुटिंग दिस काइंड ऑफ पॉलिसी विच इज नॉट प्रॉपर. तो काफी सारी कंपनीज की बैलेंस शीट जब देखते हैं तो ये पॉलिसी नजर आती है, एंड एंटिटी हैज स्टेटेड इन इट्स फाइनेंशियल स्टेटमेंट दैट रेवेन्यू हैज बीन रिकॉग्नाइज्ड इन अकॉर्डेंस विद AS 9 रादर डिस्क्लोजर इज इन अकॉर्डेंस विद AS. ऐसा देखा गया है कि जब नोट्स टू अकाउंट से पॉलिसी लिखी जाती है तो कंपनीज क्या करती है, लिख देती है केवल कि रेवेन्यू हैज बीन रिकॉग्नाइज्ड एज पर द प्रिंसिपल्स ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 9. लिख देना ठीक है, आंसर इज नो. ऐसे तो हम जितने भी स्टैंडर्ड है सत्य लिख सकते हैं, the financial statements have been prepared as per accounting standards. We cannot give a blanket policy. We have to give itemized policy. और अगर हम itemized policy की बात करें तो उस हिसाब से जो issue number 3 में query आपके सामने है, इसके अंदर company ने policy को ठीक से disclose नहीं किया होगा. और हमारा AS 9 हो या Ind AS 115 हो, schedules भी है, वो भी इस बात को emphasize करता है कि जो revenue recognition policy है वो आपको item by item बतानी होगी. So considering that fact, the entity should separately disclose the accounting policy for different type of incomes as explained in AS 9, that is sales, royalty, dividend and interest. In case of other type of incomes, an explanation pertaining to method of recognizing revenue be explained in its accounting policies. So jo bhi hamari income component, income se component hai, chahe wo sales hai, royalty hai, dividend hai, interest hai, uske liye aapko separately policy apne banane honge aur usko notes to accounts mein batana hoga. Having said that, I have one more issue, और ये वाला इशू बड़ा प्रोमिनेंट इशू है, काफी सारी बैलेंस शीट्स में देखने को मिला है. ऑडिटर से जब रिपोर्टिंग की बात की जाती है तो आई शुड नॉट पुट इट इन अ डिफरेंट मैनर, बट इट्स अ फैक्ट मोस्ट ऑफ अस व्हेन वी प्रिपेयर ऑडिट रिपोर्ट डू टेक द लास्ट ईयर ऑडिट रिपोर्ट एंड देन डू कॉपी एडिट एंड पेस्ट. तो कॉपी एंड पेस्ट करने के चलते कई बार कुछ ऐसी चीजें हैं जो लास्ट ईयर भी गलत इस बार भी गलत रिपीट हो जाती है. मैं इसमें एक सवाल अभी आपसे पूछूं जिसका जवाब थोड़ी देर के बाद मैं आपको दूंगा कि लास्ट ईयर कंपनीज ऑडिट रिपोर्ट ऑर्डर एप्लीकेबल था लेकिन करंट ईयर में कंपनीज ऑडिट रिपोर्ट ऑर्डर एप्लीकेबल नहीं है, बावजूद इसके कारों की रिपोर्ट इश्यू हो जाती है, तो क्या ऑडिटर पर कोई इम्प्लीकेशन आएगा? तो ऑडिटर ने तो क्या किया कि पुरानी साल की ऑडिट रिपोर्ट उठाई, उसका डेटा चेंज किया और इस साल की रिपोर्ट बना दी, लेकिन उसने देखा ही नहीं इस साल तो कारो एप्लीकेबल था ही नहीं, क्या उस केस में कोई इम्पैक्ट होगा ऑडिटर के ऊपर? आंसर इज यस, बट कैसे होगा वो देखेंगे अभी. बट फॉर द टाइमिंग ये वाला क्वेश्चन आपके सामने, इसको देखते हैं. जनरली इस तरह की गलतियां कॉपी एडिट पेस्ट की वजह से हो जाती है. एन ऑडिटर हैज मेंशन्ड इन ऑडिटर्स रिपोर्ट इन रिस्पेक्ट टू इन्वेंट्रीज एज फॉलोज. इन्वेंट्रीज के लिए ऑडिटर ने अपनी रिपोर्ट में कुछ ये बातें लिखी, इन्वेंट्रीज एज टेकन एज वैल्यूड एंड सर्टिफाइड बाय द मैनेजमेंट. Whether an auditor can use these words in his report. Auditor ने रिपोर्ट पे लिख दिया कि जो इन्वेंट्रीज है ये वही है जो कि
मैनेजमेंट ने सप्लाई की वैल्यू की और जैसा कि मैनेजमेंट ने स्टॉक टेक किया, क्या ठीक है? और ये क्वेश्चन इसलिए भी सिग्निफिकेंट हो जाता है आज के डेट में, 31 मार्च 2020 को लॉकडाउन की वजह से होता है कि ऑडिटर वॉज नॉट प्रेजेंट एट द टाइम ऑफ फिजिकल काउंटिंग ऑफ द इन्वेंट्री, और ही वॉज नॉट एबल टू इवन ऑब्जर्व द प्रोसेस ऑफ काउंटिंग द इन्वेंट्री एटसेट्रा एटसेट्रा। तो 31 मार्च 2020 को अगर फिजिकल काउंट की स्थिति नहीं थी तो क्या हम अपनी ऑडिट रिपोर्ट में ले सकते हैं कि इन्वेंट्रीज एज ऑन 31 मार्च 2020 आर एज टेकन एज वैल्यूड एंड सर्टिफाइड बाय द मैनेजमेंट? आंसर इज नो। देखिए इसके लिए आईसी ने क्या कहा, एज पर गाइडेंस नोट ऑन इन्वेंट्रीज ऑडिट यूज ऑफ वर्ड्स एज वैल्यूड एंड सर्टिफाइड बाय द मैनेजमेंट इन द ऑडिटर्स रिपोर्ट में रिजल्ट इन बिलीफ दैट ऑडिटर हैज रिलाइड ऑन वैल्यूएशन एंड सर्टिफिकेशन ऑफ मैनेजमेंट विदाउट परफॉर्मिंग एनी अदर ऑडिट प्रोसीजर टू वेरीफाई वैल्यूएशन एंड एग्जिस्टेंस ऑफ इन्वेंट्रीज। सो सच वर्ड्स इंडिकेट एग्जिस्टेंस ऑफ डिस्क्लेमर ऑफ इन्वेंट्रीज, देयरफॉर एन ऑडिटर शुड अवॉइड यूसेज ऑफ वर्ड्स एज वैल्यूड एंड सर्टिफाइड बाय द मैनेजमेंट इन ऑडिटर्स रिपोर्ट। तो सिंपल सी बात क्या है कि जो शब्द है एज वैल्यूड एंड सर्टिफाइड बाय द मैनेजमेंट दिस शुड बी अवॉइडेड इन द ऑडिटर्स रिपोर्ट। इस क्वेश्चन का हम एक बार रिपीटिशन करेंगे कुछ देर के बाद जब हम बात करेंगे कंपनीज ऑडिट रिपोर्ट ऑर्डर एंड कोविड की। तो कंपनीज ऑडिट रिपोर्ट ऑर्डर में पैरा नंबर 3 सब पैरा नंबर 2 में इन्वेंट्री की फिजिकल वेरिफिकेशन के बारे में रिपोर्टिंग की जाती है। तो रिपोर्टिंग कैसे करनी है, ऑडिट रिपोर्ट में किस पैराग्राफ में वो रिपोर्टिंग करी जा सकती है, उसके बाद जब करेंगे तो ये वाला इश्यू फिर से रिपीट करेंगे। ये वाला सवाल देखिएगा रिवैल्यूएशन इन्वेंट्री लेके इश्यू नंबर 5, इन द बुक्स ऑफ A leading real estate developer say X, there are residential complexes which are constructed but not sold at the end of financial year. So ये तो काफी हो सकता है अभी कोविड के चलते कि 31 मार्च को रियल एस्टेट इन्वेंट्री थी रियल एस्टेट डेवलपर की जो कि सोल्ड नहीं हो पाई। X has shown them as inventory for the purpose of valuation inventory of residential complexes. It has revalued the cost of land. I emphasize the words cost of land on which those complexes are constructed. Ultimately, X has revalued cost inventory of complexes. The question hota hai whether inventory valuation policy of X is correct or not. So, jo land aapne apne paas as stock in trade rakhi hui hai, as inventory rakhi hui hai, kya us land ka revaluation kiya ja sakta hai, being your company into real estate sector? Whether revaluation of inventory being land is permitted? So, iska bhi jo answer hai, wo no ho. रीजन बीइंग जो आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 है या इंड एएस 2 है वो क्या बात बोलता है इन्वेंटरी की पॉलिसी के लिए, इन्वेंटरी शैल बी वैल्यूड एट द लोअर ऑफ कॉस्ट और नेट रियलाइजेबल वैल्यू। उस केस के अंदर आप इन्वेंटरीज का रिवैल्यूएशन नहीं कर सकते, मीनिंग देयर बाय देयर इज नो प्रोविजन अंडर एएस 2 टू रिवैल्यू कॉस्ट ऑफ आइटम्स ऑफ इन्वेंटरी एज वेल एज पर एएस 2 इन्वेंटरी शुड बी वैल्यूड एट लोअर ऑफ कॉस्ट एंड एनआरवी। देयरफॉर इन द प्रेजेंट क्वेश्चन Both aspects of inventory valuation policy followed by a company are not correct. Issue number 6 dekhiyega, ye bhi kafi sari companies galti karti hain. In the cash flow statement, an entity has categorized its cash flows during a particular period into 4 categories. I emphasize the words into 4 categories, which are cash flow from operating activities, cash flow from investing activities, cash flow from financing activities, and cash flow from other activities. Whether the entity has categorized its cash flows correctly as per AS3 cash flow statements. So agar aap ye question dekhe to company ne kya kiya, jo cash flow statement banayi gayi us cash flow statement ke andar jo cash flows the usko 4 activities mein bata gaya, cash flow from operating activities, cash flow from investing activities, cash flow from financing activities, aur ek activity aur bana di gayi cash flow from other activities. तो जो ये एक कैटेगरी और बनाई गई कैश फ्लो फ्रॉम अदर एक्टिविटीज का ठीक है, टू माय एक्सपीरियंस जनरली जो इस तरह के अल्फाज नजर आते हैं कैश फ्लो स्टेटमेंट में कैश फ्लो फ्रॉम अदर एक्टिविटीज, ये तब नजर आते हैं जब कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाते वक्त कैश फ्लो स्टेटमेंट मैच नहीं होता। तो हम जब कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाते हैं तो सबसे आखिरी में आता है कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स एट द बिगिनिंग व्हिच इज नाउ रिकनसाइल्ड विद कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स एट द क्लोजिंग ऑफ द ईयर। तो जब ये मैच नहीं होते आपस में तो वो डिफरेंस जो होता है उस डिफरेंस को कुछ लोग कैश फ्लो फ्रॉम अदर एक्टिविटीज में डाल देते हैं एज बैलेंसिंग फिगर, तो ये ठीक नहीं है। रीजन क्या है इसका, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 3 हो या अगर हम इंड एएस की बात करें तो इंड एएस 7 हो, उसके अंदर केवल यही कहा गया कि कैश फ्लो 3 वजह से हो सकते हैं,
ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज एंड फाइनेंसिंग एक्टिविटीज। तो केवल इसलिए कि आपका कैश फ्लो स्टेटमेंट मैच नहीं हो रहा और आप इसको बना देते हैं कैश फ्लो फ्रॉम अदर एक्टिविटीज, तो ये अप्रोप्रिएट नहीं है। मीनिंग देयर बाय यू हैव टू कीप योर कैश फ्लो सेगमेंट्स और कैटेगरीज इन थ्री कंपोनेंट्स ओनली, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज एंड फाइनेंसिंग एक्टिविटीज। ये क्वेश्चन देखिएगा रिगार्डिंग प्रोविजन फॉर बैड एंड डाउटफुल डेट्स। इट इज अ कंपनी एक्स लिमिटेड, इट हैज डिस्क्लोज इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स इट्स अकाउंटिंग पॉलिसी इन रिस्पेक्ट ऑफ क्रिएशन ऑफ प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स एज फॉलोज। तो जब पॉलिसी बना रखी थी डाउटफुल डेट्स की, वो ये वाली थी, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स वुड बी मेड एट अप्रोप्रिएट टाइम, वेदर अबव अकाउंटिंग पॉलिसी रिगार्डिंग प्रोविजन इज अप्रोप्रिएट। तो कंपनी ने पॉलिसी बना दी कि डाउटफुल डेट्स का प्रोविजन अगर बनाना होगा तो उचित समय पर बना दिया जाएगा। तो ये जो वर्ड्स लिखे एट अप्रोप्रिएट टाइम, क्या ये ठीक है कि उचित समय पे जब जरूरत होगी तो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स बना देंगे, इज इट अप्रोप्रिएट? आंसर इज नो। इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, क्या आप मुझे बताएंगे कि प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स के लिए कौन सा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एप्लीकेबल है? इज देयर एन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड एप्लीकेबल फॉर प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स? मैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स की यहाँ पर बात कर रहा हूँ, इन डेज की बात नहीं कर रहा। सो एनी आंसर यू कैन पुट इन चैट विंडो। 29 विच अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इज एप्लीकेबल फॉर प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स? अगर हम इंड एएस की बात करें तो इंड एएस में तो हमारे पास इंड एएस 109 है जो बात करते हैं फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स की, बट फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स को लेकर कोई स्टैंडर्ड हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के करिकुलम में नहीं है। लेकिन इनडायरेक्टली देखा जाए तो हमारे पास अकाउंट स्टैंडर्ड 1 आता है, और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 1 यहाँ पर लागू हो जाएगा। और AS1 क्या कहता है? सी AS1 बात करता है अकाउंटिंग पॉलिसीज की, तो पेरेंट स्टैंडर्ड तो वही हो गया जिसके चलते वहां लिखा गया कॉन्सेप्ट ऑफ प्रूडेंस दैट यू शुड रिकॉग्नाइज प्रोबेबल लॉसेस बट यू शुड नॉट एंटीसिपेट एनी प्रॉफिट्स। तो ये तो बात तय है कि प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स अगर मेरा संभवता होने वाला है तो मैं उसका लॉस तो प्रोवाइड फॉर करूंगा, लेकिन किस प्रकार से लॉस प्रोवाइड फॉर करूंगा ये लिखा गया है मेरा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 4 में। तो पैरा नंबर 16B AS4 का क्या कहता है? इन रिस्पेक्ट ऑफ अ कंटिंजेंसी द अनसर्टेनिटी व्हिच मे अफेक्ट द फ्यूचर आउटकम शुड बी डिस्क्लोज इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। सो एन एंटिटी शुड डिस्क्लोज द इवेंट और टाइम व्हेन प्रोविजन फॉर कंटिंजेंसी ऑफ नॉन रिकवरेबिलिटी ऑफ डेट्स शुड बी मेड। इन द गिवन केस एक्स लिमिटेड हैज डिस्क्लोज दैट प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स इफ एनी शुड बी मेड एट अप्रोप्रिएट टाइम। इट शुड डिस्क्लोज द इवेंट और टाइम व्हेन प्रोविजन would be made. Thus, accounting policy is not as per AS4. तो अगर आप provision for doubtful debts नहीं बना रहे हैं ये कहकर कि आज जरूरत नहीं है लेकिन जिस उचित समय पर जरूरत होगी उस समय पर हम provision बना देंगे, तो accounting standard 4 पैरा नंबर 16B के हिसाब से आपको ये भी बताना होगा कि वो उचित समय क्या होगा। That's why if you see this paragraph I am writing here, in respect of a contingency the uncertainties which may affect the future outcome should be disclosed in the financial statement. और इसी को अगर हम आगे लेके चले तो सेकेंड लास्ट रो देखिएगा, वहां लिखा गया है इट शुड डिस्क्लोज द इवेंट ऑफ टाइम व्हेन प्रोविजन वुड बी मेड। सो ये जनरल ब्लैंकेट पॉलिसीज नहीं चलेंगी, वी हैव टू बी स्पेसिफिक इनफ रिगार्डिंग आवर अकाउंटिंग पॉलिसीज। आगे देखिएगा चेक्स इन हैंड की बात करते हैं। A company is engaged in business of setting up hydropower plant, generating and selling hydropower, and government support through checks. As per company's current accounting policy, as at year ending 31st March 2001, checks drafts in hand received on or before 15th April 2001 are accounted for as checks in hand for the year ending 31st March 2001. तो चेक्स इन हैंड को लेकर व्हाट शुड बी माय प्रॉपर एंड अकाउंटिंग पॉलिसी, इसके लिए सीए इंस्टीट्यूट ने भी कुछ गाइडेंस दी है। देखिएगा एज पर पैरा 49 ऑफ फ्रेमवर्क फॉर प्रिपरेशन एंड प्रेजेंटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एज इशूड बाय आईसीआई, एन असेट इज अ रिसोर्स कंट्रोल्ड बाय एंटरप्राइज एज अ रिजल्ट ऑफ इवेंट्स फ्रॉम व्हिच इकोनॉमिक बेनिफिट्स आर एक्सपेक्टेड टू फ्लो टू द एंटरप्राइज। सो ये जो फ्रेमवर्क है रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क जिसको हम बोलते हैं, इसका जो पैरा नंबर 49 है वो असेट को परिभाषित करता है। डेफिनेशन क्या है?
An asset is a resource controlled by enterprise as a result of past events from which economic benefits, I emphasize the words, from which economic benefits are expected to flow to the enterprise. तो सवाल उठता है जो checks in hand है कि वो ऐसे resources हैं जिससे कि मुझे economic benefits हो सकता है. So for that purpose, hence checks in hand to be considered as assets as on balance sheet date should be in possession and control. I repeat and emphasize the word and control of the company in such a way that these can be used based on company's directive. Therefore, company's policy of treating such checks or drafts which are received after 31st March 2001 but dated on or before 15th April 2001 as checks in hand is not correct. Such checks should be accounted in subsequent period accordingly. So, अगर आपके पास कोई चेक है 31 मार्च को लेकिन उस चेक को आप एनकैश नहीं करा सकते हैं बिकॉज आपके पास एनकैशमेंट राइट अभी नहीं है तो उस केस के अंदर वो चेक इन हैंड आपका असेट के रूप में बैलेंस शीट डेट पर नहीं दिखाया जाएगा. So I emphasize these words again, which are written in black and bold letters. Checks in hand to be considered as assets and balance sheet date should be in possession and control. दो शब्द हैं यहाँ पर, possession and control. तो मेरे हाथ में तो चेक है लेकिन control नहीं है उसके ऊपर. और control का मतलब क्या है? Control of the company in such a way that these can be used based on company's directive. So इसका मतलब ये हुआ कि जो मेरा present question है, company की policy उसमें ठीक नहीं है. ये question देखिएगा, ये जो क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है ये क्वेश्चन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के लिए तो रिलेवेंट है, इंडेक्स में रिलेवेंट नहीं बनता बहुत ज्यादा. देखिए क्यों. ए कंपनी वाई लिमिटेड इज एंगेज इन बिजनेस ऑफ प्रोवाइडिंग रिवर्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विस. फ्यू डेज बैक इट हैड रिसीव्ड अ नोटिस फ्रॉम टैक्स अथॉरिटी रेजिंग अ डिमांड ऑफ टैक्स ऑन रिवर्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय इट फॉर रुपीज सो एंड सो. वाई लिमिटेड पेड दिस डिमांड एंड इन द बुक्स सच पेमेंट इज बीइंग रिकॉर्डेड एज एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक्सपेंडिचर. Whether payment of tax demand raised by a taxation authority can recognize as extraordinary item. So, सवाल ये उठता है कि जो डिमांड आई इनकम डिपार्टमेंट के जिसके चलते आपको टैक्स पे करना पड़ा क्या उसको एक्स्ट्रा ऑर्डनरी आइटम माना जा सकता है. ये वाला जो प्रश्न है ये केवल AS के लिए रिलेवेंट है. रीजन बींग इन AS के अंदर किसी भी आइटम को एक्स्ट्रा ऑर्डनरी क्लासीफाई करना ही प्रोहिबिटेड है. तो एक्स्ट्रा ऑर्डनरी क्लासीफाई करना ही नहीं करना वो वाला कॉन्टेक्स्ट तो केवल AS के लिए ही है. तो क्या डिमांड के तहत अगर आपने इनकम टैक्स पे किया उसको हम एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम मानेंगे? आंसर इज नो. द रीजन बीइंग एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 5 व्हाट दे डिफाइन एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स. एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स आर इनकम और एक्सपेंसेस दैट अराइज फ्रॉम इवेंट्स और ट्रांजैक्शंस दैट आर क्लियरली डिस्टिंक्ट. आई एम्फसाइज द वर्ड्स क्लियरली डिस्टिंक्ट फ्रॉम द ऑर्डिनरी एक्टिविटीज ऑफ एंटरप्राइजेस एंड देयरफॉर आर नॉट एक्सपेक्टेड टू रीकर frequently or regularly. Now in the given is happening, providing works contract service is ordinary activity of I Limited, thus tax paid either pursuant to demand raised by the tax authority or otherwise in this connection is also a part of ordinary activity of I Limited. So ye wali baat ICAI ne bhi shamil ki apni study ke andar aur kaha gaya recognizing such payments as extraordinary item is contrary to para number 4.2 of AS5. So iska nishkarsh kya nikalta hai? आप बिजनेस कर रहे हैं, बिजनेस के चलते टैक्स डिमांड आती है, टैक्स डिमांड के चलते आपने जो टैक्स की पेमेंट की उसको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम क्लासिफाई किया नहीं जाएगा. और जो मैंने बताया कि ये वाला क्वेश्चन जो है AS के लिए ही रिलेवेंट है क्योंकि इन AS के अंदर किसी भी चीज को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्लासिफाई करना प्रोहिबिटेड है. आगे देखिएगा 234B एंड 234C का इंटरेस्ट. सो शॉर्ट पेमेंट ऑफ एडवांस टैक्स इंस्टॉलमेंट invites levy of interest under section 234B and 234C of Income Tax Act. The company has following questions in regard to classification of interest levied under these sections of Income Tax Act. Should the company classify interest under these sections as tax expense? I emphasize the words tax expense in the financial statements. And second question is whether such interest is an extraordinary item in accordance with AS5. So ek baat to bilkul clear hai pichle question ki wajah se इस इंटरेस्ट को हम एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम तो नहीं कहेंगे. लेकिन क्या जो ये इंटरेस्ट दिया गया 234 टैक्स पेमेंट्स एंड इंटरेस्ट देयर ऑन आर टू डिफरेंट थिंग्स. टैक्स पेमेंट का मतलब होता है करंट टैक्स एज पर AS22 और जो इंटरेस्ट जा रहा है वो इंटरेस्ट होगा आपका नथिंग बट फाइनेंस कॉस्ट और अदर एक्सपेंसेस एज द केस में भी. तो ये वाली में बात याद रखनी है कि टैक्स एक्सपेंस AS22 में डिफाइन किया गया वो टैक्स एक्सपेंस
केवल और केवल टैक्स को शामिल करता है इनकम के ऊपर, ना कि टैक्स इंटरेस्ट को। ये वाला इशू देखिएगा, ए कंपनी ए लिमिटेड हैज प्रिपेयर्ड इट्स फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स फॉर एन एक्सचेंज गेन ऑन सेल्स ट्रांजेक्शंस लाइक गेन ऑन सब्सिक्वेंट रिकॉग्निशन ऑफ क्लोजिंग फॉरेन डेटर्स हैव बीन इंक्लूडेड इन सेल्स रेवेन्यू बट अदर एक्सचेंज गेन्स हैव बीन डिस्क्लोज्ड अदर इनकम। अगर अबव ट्रीटमेंट ऑफ फॉरेन एक्सचेंज गेन इज करेक्ट, तो मान लीजिए आपने एक्सपोर्ट सेल की, एक्सपोर्ट सेल करने की वजह से आपको फॉरेन करेंसी फ्लक्चुएशन गेन हुआ, जो फॉरेन करेंसी फ्लक्चुएशन गेन हुआ कंपनी ने क्या किया, उस वाले गेन को जो सेल्स को एक्सपोर्ट करने की वजह से हुआ था उस वाले गेन को सेल्स के अंदर ही शामिल कर लिया। तो सवाल उठता है कि जो फॉरेक्स गेन ऑन अकाउंट ऑफ एक्सपोर्ट सेल्स हो रहा है क्या उसको हम सेल्स में रेवेन्यू में शामिल करेंगे? आंसर इज नो। जो हमारे पास अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 11 है वो कहता है, और सेम चीज इंडिया में भी लिखी गई है, AS 11 कहता है, अगर आप इसका देख सेकंड पैराग्राफ जो लिखा है मैंने, फर्दर पैरा 13 ऑफ AS 11 प्रोवाइड्स दैट एक्सचेंज डिफरेंसेस राइजिंग ऑन सेटलमेंट ऑफ मॉनेटरी आइटम्स ऑन सब्सिक्वेंट रिकॉग्निशन ऑफ मॉनेटरी आइटम्स एट द एंड ऑफ अकाउंटिंग पीरियड शुड बी रिकॉग्नाइज्ड एज इनकम और एक्सपेंस। सो AS 11 कहता है कि इस तरह के जो फॉरेन गेन्स हैं बिकॉज ऑफ करेंसी फ्लक्चुएशन वो आपको इनकम बनाना है एक्सपेंस बनाना है। यहाँ पर यह भी उचित होगा कि हम रेवेन्यू को भी देख लें कि रेवेन्यू डिफाइंड कैसे है। तो रेवेन्यू को भी डिफाइन किया AS 9 के पैरा नंबर 4.1 ने किया। रेवेन्यू को कहा गया रेवेन्यू इज द ग्रॉस इनफ्लो ऑफ कैश रिसीवेबल्स और अदर कंसिडरेशन अराइजिंग इन द कोर्स ऑफ ऑर्डिनरी एक्टिविटीज ऑफ एन एंटरप्राइज फ्रॉम सेल ऑफ गुड्स फ्रॉम रेंटरिंग ऑफ सर्विसेज एंड फ्रॉम यूज बाय अदर्स ऑफ एंटरप्राइज रिसोर्सेज यील्डिंग इंटरेस्ट रॉयल्टीज एंड डिविडेंड्स। तो यहाँ पर कहीं पर भी नहीं लिखा गया कि फॉरेन एक्सचेंज गेन आपका रेवेन्यू होगा। तो जो फॉरेन गेन होगा उसको आप अदर इनकम मानेंगे, और अगर हम AS 9 और AS 11 की इन दोनों बातों को ध्यान में रखें तो इसके अंदर जो आपका इम्पैक्ट आता है वो क्या आता है, ए लिमिटेड इज करेक्ट इन ट्रीटमेंट ऑफ एक्सचेंज गेन्स अदर देन एक्सचेंज गेन्स ऑन सेल्स ट्रांजेक्शंस। सो बाकी तो वो ठीक कर रही है कंपनी, लेकिन जो सेल्स के ऊपर उसने फॉरन एक्सचेंज गेन कमाया उसको सेल्स में शामिल नहीं करता। एक्सचेंज गेन्स ऑन सेल्स ट्रांजेक्शन शुड नॉट बी इंक्लूडेड इन सेल्स रेवेन्यू इट शुड बी इंक्लूडेड इन अदर इनकम ओनली। सो ये अदर इनकम में जाएगा, सेल्स में शामिल नहीं किया जाएगा। आगे देखिएगा, ये एक बहुत बड़ा मैं कहूंगा कि एरर है जो कई बार फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखने को मिलता है। ए कंपनी सी लिमिटेड एंटर्ड इनटू ट्रांजैक्शंस वेरियस रिलेटेड पार्टीज इंक्लूडिंग KMP एंड देयर रिलेटिव्स इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ द कंपनी इट हैज डिस्क्लोज्ड दीज ट्रांजैक्शंस बाय डिवाइडिंग रिलेटेड पार्टीज इनटू 3 कैटेगरीज दैट इज KMP रिलेटिव्स ऑफ KMP एंड अदर रिलेटेड पार्टीज। तो आप इसमें देखें जो ये अल्फाज लिखे हैं अदर रिलेटेड पार्टीज, क्या इस तरह का डिस्क्लोजर करना ठीक है? सो कंपनी ने जो पार्टीज रिलेटेड हैं उनको 3 भागों में बांटा, KMP रिलेटिव्स ऑफ KMP एंड अदर रिलेटेड पार्टीज। सो इस तरीके से जो इन्होंने लिखा अदर रिलेटेड पार्टीज क्या ठीक है? आंसर इज अगेन नो। इसके लिए हमारे पास केस 18 आता है, पैरा नंबर 23 क्या डिफाइन करता है वो, इफ देयर हैव बीन ट्रांजैक्शंस विद रिलेटेड पार्टीज ड्यूरिंग द एग्जिस्टेंस ऑफ रिलेटेड पार्टी रिलेशनशिप। अब ध्यान देने वाली बात है, द एंटिटी शुड डिस्क्लोज अ डिस्क्रिप्शन ऑफ रिलेशनशिप बिटवीन द पार्टीज। इन इंस्टेंट केस सी लिमिटेड हैज डिस्क्लोज डिस्क्रिप्शन ऑफ रिलेशनशिप ओनली इन केस ऑफ ट्रांजैक्शंस KMP एंड देयर रिलेटिव्स बट हैज नॉट डिस्क्लोज्ड द टाइप ऑफ रिलेशनशिप in case of transactions with other related parties. Therefore, related party transactions in this case have not been properly disclosed. So other related parties nahi chalega. We have to describe even the relationship. So ye khas baat dhyan dene wali baat hai. Again, baat ghoom karke nahi aati hai. Blanket disclosures will not help. We have to be specific to the extent practical. Yahan dekhiyega. एक सवाल मैं टाइप कर रहा हूं स्क्रीन पर, आप उस सवाल का जवाब देने की कोशिश कीजिएगा। मान लीजिए कंपनी है RST लिमिटेड, RST लिमिटेड की होल्डिंग कंपनी ऑफ RST लिमिटेड मान लेते हैं ये है DEF लिमिटेड। सवाल ये उठता है, ड्यूरिंग द ईयर 2019-2020 not even a
single transaction has taken place between DEF and RST. Now the question is whether any disclosure under AS80 is required. क्योंकि होल्डिंग ऑफ सीडरी कंपनीज है ये तो बात तय है कि दीज आर, लेकिन पूरे साल में एक भी इनसे ट्रांजेक्शन नहीं हुई है आपस में, तो अगर आपस में कोई भी ट्रांजेक्शन नहीं हुई है तो उस केस के अंदर क्या कोई डिस्क्लोजर एज पर ये सिटिंग करना होगा? यू कैन पुट योर आंसर्स इन चैट विंडो ऑल्सो इफ यू विश, वेदर एनी डिस्क्लोजर इज रिक्वायर्ड और नॉट कंपनीज इफ एनी ट्रांजेक्शन हैज नॉट टेकन प्लेस इन द ईयर. So holdings of C parties related hai, undoubtedly they are related, but not even a single paisa transaction has taken place during there in between them. So kya ko disclosure dena hoga? Answer is yes. So iske liye bhi hamare paas AS18 aata hai. AS18 kehta hai, if parties are related due to control, then even if no transactions are there, what you have to do? Describe the relation only. तो आपको के नोट्स में ये तो बताना होगा कि मेरी पार्टी से रिलेटेड कौन सी है. ट्रांजेक्शन बताने की आवश्यकता ही नहीं है क्योंकि ट्रांजेक्शन ही नहीं है. सो तो आपके नोट्स आएंगे उसमें आप बता देंगे. मान लीजिए आप नोट्स बना रहे हैं आरएसटी के, तो आरएसटी के नोट्स में आ जाएगा the solving parties are related, उसमें एक नाम आ जाएगा DEF as holding company. Same applies to DEF also. जब DEF अपने notes बनाएगा तो वहां पर notes में लिख देगा the solving parties are related, उसमें से एक party आएगी RST Limited as subsidiary company. So you have to describe the relationship, but there is no need to describe whatever transactions are there because no transactions have taken place during the year. मेरा एक सवाल और आता है आपसे COVID की वजह से. मान लीजिए कंपनी है RST Limited, कोविड डिस्क्रिप्शंस की वजह से वर्क फ्रॉम होम वाज ऑर्डर्ड. वर्क फ्रॉम होम को कहा गया कि जितने भी मेरे एम्प्लॉयज हैं वो वर्क फ्रॉम होम करेंगे. सो मिस्टर आर इज वन ऑफ द डायरेक्टर, अनाउंस वर्किंग फ्रॉम होम. ही वाज reimbursed out of pocket expenses incurred due to work from home setup. Whether such reimbursement is related party transaction. कंपनी आर एस टेड कोविड डिस्क्रिप्शन की वजह से वर्क फ्रॉम होम ऑर्डर किया गया. मिस्टर आर जो है डायरेक्टर फाइनेंस है और उनसे कहा गया कि आप भी घर से ही काम करें. मिस्टर आर ने घर से काम करने के चलते कुछ सेटअप तैयार किया और सेटअप तैयार करने के लिए कंपनी ने उनको खर्चा जो है रिइंबर्स कर दिया. तो जो खर्च किया गया डायरेक्टर फाइनेंस को, क्या ये खर्चा रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन माना जाएगा? यस, दिस इज द आरपी. In that very case, जाहिर सी बात है notes to accounts में इसका disclosure आ जाए. तो है क्या ये RPT है? Answer is yes. And hence it requires disclosure. इस disclosure वहां पर किया जाएगा. तो अगर इस वाले सवाल को देखें हम, तो यहाँ पर दो डिस्क्लोजर्स हो रहे हैं. एक तो डायरेक्टर फाइनेंस का, बिकॉज दैट पर्सन इज अ पार्टी रिलेटेड बाय वर्चू ऑफ एयर सेटिंग, और हो रहा है वो ये हो रहा है कि डायरेक्टर फाइनेंस में वर्क फ्रॉम होम के चलते कितना पैसा रिइंबर्स किया गया एज आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंसेस फॉर सेटिंग अप वर्क फ्रॉम होम कल्चर. The company following its past practices has shown leasehold and freehold buildings
under the subhead buildings under the heading fixed assets. The company has classified buildings into freehold and leasehold. Whether there is any statutory requirement as per the Companies Act 2013 to show buildings has leasehold and freehold separately. So simple sa question hai, the schedule 3 hai uski requirement hai under Companies Act schedule 3 jo issue kiya gaya hai uski requirement hai ki jo aapka property plant and equipment hai that should be separately disclosed into two categories leasehold and freehold buildings etc. So jo property plant and equipment hai unko aap separately disclose karenge leasehold category alag se dikhayenge freehold category alag se dikhayenge. So leasehold and freehold properties will be separately disclosed by virtue of the requirements of schedule 3 under Companies Act. Issue number 13 dekhega, it could be one of the issue which is quite close to each one of us or shayad hum bhi aisi galti kar rahe ho. A company namely company Z has prepared its financial statements for the year ended 31st March so and so. During the year 1st April to 31st March company Z has issued new equity shares. The company has computed basic earning per share by dividing net profit for the period attributable to the equity shareholders by number of equity shares outstanding at the end of year. Whether company Z has computed basic earning per shares correctly. So kya company ne yahan par basic earning per share theek se nikala hai? Agar main yahan par kuch alfazon par emphasize karu to aap last mein dekhiyega likha gaya hai by dividing the net profit for the period attributable to the equity shareholders by or emphasize number of equity shares outstanding, number of equity shares outstanding at the end of the year. Kya ye theek hai? Theoretically aapko lagta hoga theek hai but ye theoretically bhi galat hai practically bhi galat hai. Jo Ind AS 20 hai ya agar hum baat kare Ind AS ki to Ind AS 33 hai wo kya baat karta hai, that instead of taking outstanding number of shares we have to take weighted average number of shares outstanding. Dekhi kya baat likhi gayi hai, para 15 of AS 20 requires that basic earning share should be calculated by dividing net profit for the period attributable to the equity shareholders by weighted, I emphasize the word weighted, average number of equity shares outstanding within the period. So what follows from this very AS 20? Entity should use weighted average number of shares outstanding within the period. It cannot use the number of equity shares outstanding either at the beginning or at the end of year, except when there is no increase or decrease in equity share capital during the period. So because of this very reason, in the instant question, company Z has not computed basic earning per share correctly. Agar main samjhane ke liye iska ek chota example banau to hua kya, maan lijiye first company hai maan lijiye RST limited. 1st April 2019 ko jo equity shares the वे थे मान लीजिए 10,000 शेयर्स. अभी हुआ क्या कि मान लेते हैं 1st अक्टूबर 2019 को बोनस इश्यू आया, या बोनस इश्यू रहने देते हैं, फ्रेश इश्यू आया और नंबर ऑफ शेयर्स इश्यू किए गए वो 1,000 शेयर्स एडिशनली इशू कर दिए. इसका मतलब ये हुआ कि 31st मार्च 2020 को जो आउटस्टैंडिंग इक्विटी शेयर्स हैं दे आर 11,000 शेयर्स. अगर हम मान लेते हैं कि जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, मान लेते हैं तो जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो 1,10,000 है, तो कंपनी ने क्या किया, कंपनी ने जब बेसिक अर्निंग पर शेयर निकाला वो निकाल दिया 1,10,000 डिवाइडेड बाय 11,000. तो सवाल ये उठता है इज इट करेक्ट, आंसर इज नो. व्हाई द आंसर इज नो, बिकॉज हमें लेना क्या है वेटेड नंबर ऑफ शेयर्स. तो हमें पहले निकालना पड़ेगा वेटेड average number of shares, I mean equity shares. वो क्या होगा देखिएगा, 10,000 shares जो शुरू थे वो तो पूरे साल ही outstanding रहे, तो ये 12/12 हो जाएगा. लेकिन जो बाद में shares और issue किए गए, 1,000 shares जो issue किए गए
ये पूरे साल आउटस्टैंडिंग नहीं थे, तो इसको हम करेंगे 6 महीने के लिए, यानी कि अक्टूबर से मार्च तक। तो 6 बटा 12, जितने भी शेयर्स आएंगे, लेट अस अज्यूम जो शेयर्स आते हैं वो एक्स नंबर ऑफ शेयर्स आते हैं, तो जो एक्स होगा, दिस एक्स विल बी टेकन एज डिनोमिनेटर फॉर कंप्यूटिंग बीपीएस, यानी कि बीपीएस ठीक है वो जाएगा 1,10,000 डिवाइडेड बाय एक्स। दिस इज करेक्ट पोजिशन एज पर AS20 और AS33। अब एक बार इसको समझ लीजिए, इलस्ट्रेशन को देखिए, इसलिए भी जरूरी हो जाती है, जनरली हम एक्सेल शीट के ऊपर फॉर्मूला लगा देते हैं। जब एक्सेल शीट पे फॉर्मूला लगा लेते हैं तो जो लिंकिंग करते हैं बीपीएस निकालने के लिए, उसकी लिंकिंग हो जाती है मेरे शेड्यूल से, जहां पर इक्विटी शेयर्स का ब्रेकअप होता है। तो जो लिंकिंग करते हैं वो कर देते हैं एक्चुअल आउटस्टैंडिंग शेयर से, तो हमें लिंकिंग जो करनी है उसमें ही फॉर्मूला लगाना होगा वेटेड एवरेज नंबर ऑफ शेयर्स निकालने के लिए। तो खास ध्यान देने वाली बात है, अगर आप बीपीएस निकाल रहे हैं तो वहां पर हमें वेटेड एवरेज नंबर ऑफ शेयर्स लेना है, ना कि एक्चुअल आउटस्टैंडिंग शेयर्स एज एट बैलेंस शीट डेट देना है। मुझे लगता है आपको यह क्लियर हो गया होगा। एक क्वेश्चन देखिएगा और इस क्वेश्चन का जवाब देने की कोशिश कीजिएगा। कोविड इम्पैक्ट की बात करते हैं। एक रियल एस्टेट डेवलपर है और जो रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करता है एज पर परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड रिकॉग्नाइज करता है। अब जो POCM है, यानी कि परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड है, उसमें परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन निकालने का तरीका एक ये भी हो सकता है, पोस्ट इनकर्ड ड्यू डेट डिवाइडेड बाय टोटल एस्टिमेटेड कॉस्ट मल्टीप्लाइड बाय 100, तो इससे में मिल जाता है परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन। अब मान लेते हैं जो कॉस्ट इनकर्ड ड्यू डेट है, इट ऑल्सो इंक्लूड्स आइडल प्लांट कॉस्ट, लेबर रिटेंशन कॉस्ट एंड लाइफ ड्यू टू लॉकडाउन। तो लॉकडाउन होने की वजह से प्लांट नहीं चला, लेबर वापस ना जाए, रखने के लिए खर्चा किया गया, और कुछ ऐसे मिलते जुलते खर्चे और भी किए गए। सवाल ये उठता है कि जो इस तरह के खर्चे हुए हैं ड्यू टू लॉकडाउन डिसरप्शंस, जब एक्टिविटी जो मेरी थी कंस्ट्रक्शन की वो डिस्पेंस हो गई थी, तो क्या वो वाले खर्चे कॉस्ट इनकर्ड टिल डेट में शामिल किए जाएंगे टू कंप्यूट परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन? सो वेदर सच कॉस्ट एज मेंशन इन सेकेंड लास्ट बुलेट पॉइंट टू बी कंसिडर्ड फॉर द पर्पज ऑफ कंप्यूटिंग परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन, एनी आइडिया? यही सेम सवाल आपका इंडियस में भी उठ सकता है, यही सेम सवाल आपका एएस में ऑलरेडी है। तो क्या इसको शामिल करेंगे? एक जो डिसएडवांटेज है वो ये होता है कि बॉडी लैंग्वेज पता नहीं चलती। तो क्या मैं ये अज्यूम करूं जो ऑडियंस है उसको सब कुछ क्लियर हो रहा है या सब कुछ क्लियर हो गया? तो इस सवाल का जो वो ये होगा कि ये जो खर्चे आपके हुए हैं एज पर AS7 एंड अगर हम इंडियस की बात करें तो एज पर IND AS 115, ये वाले खर्चे अब नॉर्मल माने जाते हैं और अब नॉर्मल खर्चे जो है वो पोस्ट इनकम टिल डेट में शामिल नहीं किए जाएंगे। सो अगर आपका कोई क्लाइंट हो जो रियल एस्टेट इंडस्ट्री में हो और POCM बेसिस पर रेवेन्यू रिकॉग्नाइज करता हो, तो कि पोस्ट इनकम टिल डेट के अंदर जो लॉकडाउन डिस्क्रिप्शन से खर्चे हुए हैं वो शामिल ना किए जाए। ये जो बातें हमने की मोटी मोटी बातें थी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को लेकर। अब हम जो आगे बढ़ेंगे उसमें हम बात करेंगे ऑडिट रिपोर्ट की, बातें करते हैं। तो शुरुआत में जो बातें करूंगा वो होंगी कि ऑडिट रिपोर्ट में कौन कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो जनरली हो जाए और वो गलतियां शायद हम लोग भी करते हो। चलो डिस्कस एट लेंथ सम मेन इश्यूज ऑफ ऑडिट रिपोर्ट्स। तो ऑडिट रिपोर्ट के अंदर पहले मैं कारों से शुरुआत करूंगा और फिर बाद में हम की ऑडिट मैटर पैराग्राफ पर आएंगे। पहले आप कारों की कुछ एक बातें देखिएगा और ऑडिट रिपोर्ट में जो गलतियां होती हैं उसे समझने की कोशिश कीजिएगा। Now, there are two audit reports. What are the matters which we need to be pondering about? The audit report बनाई है ऑडिटर ने और that auditor mentioned his membership number F as a prefix to the membership number in his audit report. तो मान लीजिए किसी CA का membership number है 1, 2, 3, 4, 5। तो उसने क्या किया, जब audit report में अपना membership number लिखा तो उसने लिख दिया F 1, 2, 3, 4, 5। मान लीजिए एक सीए था, उसने लिख दिया A 1, 2, 3, 4, 5। तो एफ का मतलब हो गया फेलो चार्टर्ड अकाउंटेंट, ए का मतलब हो गया एसोसिएट चार्टर्ड अकाउंटेंट। तो जब मेंबरशिप नंबर लिखा जाता है ऑडिट रिपोर्ट पर, तो क्या ये प्रीफिक्सेस एफ या ए लगाना उचित है? आंसर इज नो।
हमारे पास इसके लिए आता है SA 700, और उसके चलते अगर बात की जाए तो आईसी मेंबरशिप नंबर अलॉट किया है वो 1 2 3 4 5 अलॉट किया है, उसके साथ कोई प्रीफिक्स या सफिक्स नहीं है। तो यूसेज ऑफ एनी प्रीफिक्स विद द मेंबरशिप नंबर और एनी सफिक्स विद द मेंबरशिप नंबर इज डिसअलाउड। तो ऑडिट रिपोर्ट्स के अंदर जो मेंबरशिप नंबर लिखा जाता है या कोई सर्टिफिकेशन आप करते हैं जहाँ मेंबरशिप नंबर आप लिखते हैं वहां पर एफ या ए प्रीफिक्स या सफिक्स नहीं लगाया जाए। सिमिलरली ऑडिट रिपोर्ट जब बनी तो ओपनिंग पर अगर आप ऑडिट रिपोर्ट का था उसमें कुछ ऐसा लिखा गया, वी हैव एग्जामिन्ड द अटैच्ड बैलेंस शीट प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट कैश फ्लो स्टेटमेंट एंड नोट्स टू अकाउंट्स, तो क्या ये ठीक है? आंसर इज नो। अगेन बाय वर्चू ऑफ SA 700 द वर्ड एग्जामिन्ड इज नॉट अप्रोप्रिएट, यू हैव टू राइट दी वर्ड्स वी हैव ऑडिटेड द अटैच्ड बैलेंस शीट। तो एग्जामिन्ड वर्ड ठीक नहीं है, आपको जो वर्ड लिखना है वो ऑडिटेड लिखना है, एग्जामिन वर्ड नहीं अलाउड है। एक रिपोर्ट बनाई गई तो रिपोर्ट बनती है सबसे ऊपर आता है टू मेंबर्स ऑफ द कंपनी। अब कुछ एक रिपोर्ट्स ऐसी नजर आ जाती हैं जहां पर एड्रेसी ही नहीं होता, तो टू मेंबर्स ऑफ द कंपनी इन मोस्ट ऑफ द ऑडिट रिपोर्ट्स वाज फाउंड एब्सेंट, तो एड्रेसी का होना भी जरूरी है। मेंबरशिप नंबर ऑफ द ऑडिटर वाज ओनली मेंशन इन द ऑडिट रिपोर्ट, तो जो फेस ऑफ द ऑडिट रिपोर्ट था जो लेटर हेड पर प्रिंट आउट निकला था, लेटर हेड पर प्रिंट आउट निकाला उस पर दस्तखत हुए ऑडिटर के, वहां तो मेंबरशिप नंबर था। तो सवाल उठता है कि वो मेंबरशिप नंबर जो है क्या कारों पर आएगा, बैलेंस शीट पर आएगा, स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल पर आएगा, और इसको आगे बढ़ा तो कैश फ्लो स्टेटमेंट पे आएगा। आंसर इज यस, मेंबरशिप नंबर हमें देना होता है ऑन ऑडिटेड फाइनेंशियल एज वेल एज ऑडिट रिपोर्ट। तो ऑडिट रिपोर्ट के फेस पे तो मेंबरशिप नंबर आएगा ही आएगा, लेकिन जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हैं उन पर भी मेंबरशिप नंबर आएगा। आगे देखिएगा, इसे बताइए कुछ गलती है तो। ऑडिट रिपोर्ट के अंदर ये वाला कमेंट लिखा गया, None of the fixed assets have been revalued during the year. क्वेश्चन उठता है जो ये कमेंट लिखा गया None of the fixed assets have been revalued during the year, ठीक है। आप जान के हैरानी होगी अगर मैं आपको थोड़ा सा पास्ट में लेके चलूं, तो पहले माओ कारो होता था, मैन्युफैक्चरिंग एंड अदर कंपनीज ऑडिट रिपोर्ट ऑर्डर, फिर कारो आया। आज भी ऐसी ऑडिट रिपोर्ट्स मिल जाती हैं माओ कारो लिखा होता है। तो लोगों ने क्या किया कि जो नंबर ऑफ पैराग्राफ्स कारों में कम ज्यादा हुए वो तो ठीक कर लिए, लेकिन एक दो जगह पर माओ कारों को कारों से रिप्लेस करना भूल गए। कारों की बात करें तो कारो 2003 आया, फिर कारो 2015 आया, फिर कारो 2016 चल रहा है, अगले साल से कारो 2020 आने की संभावना है। तो सवाल ये उठता है कि जो ये कारो है 2003 से 2016 तक जा चुका है, अगले साल से 2020 मोस्ट लाइकली हो जाए, हालांकि डेफर करा हुआ है अभी। तो लोगों की रिपोर्ट के अंदर आज भी कारो 2003 लिखा मिल जाता है, कारो 2015 लिखा मिल जाता है। इट इज नथिंग बट कॉपी पेस्ट सिस्टम व्हिच वी शुड अवॉइड। इसी बात को मैं आगे बढ़ाऊं तो हैरानी इस बात की है जो पुराने वर्षन थे कारो के, कारो 1988 यानी कि माओ कारो 1988, उसके बाद कारो 2003, माओ कारो 1988 और कारो 2003 में तो रिक्वायरमेंट थी कि वेदर फिक्स्ड एसेट्स हैव बीन रिवैल्यूड ड्यूरिंग द ईयर और नॉट, लेकिन उसके बाद जो कारो है कारो 2016 2015 इसके अंदर रिक्वायरमेंट नहीं है टू रिपोर्ट अबाउट रिवैल्यूएशन ऑफ फिक्स्ड एसेट्स। सरप्राइजिंगली इवन टुडे वी आर फाइंडिंग द ऑडिट रिपोर्ट्स अंडर कारो वेयर ऑडिटर्स हैव रिपोर्टेड दैट नन ऑफ दीस फिक्स्ड एसेट्स हैव बीन रिवैल्यूड ड्यूरिंग द ईयर। तो ये आपको कहीं पर नोट कर लेना चाहिए, अभी काफी सारी ऐसी चीजें होंगी जो काफी सिग्निफिकेंट हैं, आप इसको मैं रिकमेंड करूंगा नोट करते चलें। कारों के अंदर रिवैल्यूएशन ऑफ फिक्स्ड एसेट्स की कोई बात अब नहीं होती है और ना ही हमें करनी है। रीजन बीइंग सिंपल, रीजन इज कि रिवैल्यूएशन का पॉइंट कारो 2016 से हटा दिया गया, और यही वाली बात कारो 2020 जब आएगा वहां भी एप्लीकेबल रहेगी। कारो 2020 में भी फिक्स्ड एसेट्स रिवैल्यूएशन का कोई पॉइंट नहीं है। आप देखिएगा, एक ऑडिटर ने अपनी ऑडिट रिपोर्ट में कारो में ये रिपोर्टिंग करी, इन आवर ओपिनियन एंड अकॉर्डिंग टू द इंफॉर्मेशन एंड एक्सप्लेनेशंस गिवन टू अस द कंपनी हैज नॉट डिफॉल्टेड इन रीपेमेंट ऑफ ड्यूज टू दी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और बैंक्स। तो ऑडिटर साहब ने रिपोर्टिंग करी कंपनी ने कोई डिफॉल्ट नहीं किया इन रीपेमेंट ऑफ ड्यूज टू फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और बैंक्स, क्या ये कंप्लीट रिपोर्टिंग है? आंसर इज नो। ये कंप्लीट रिपोर्टिंग इसलिए नहीं है, कारो में जो रिपोर्टिंग होती है पैरा नंबर तीन और पैरा नंबर थ्री एंड एट, पैरा नंबर थ्री सब पैरा एट में रिपोर्टिंग होती है अबाउट डिफॉल्ट इन रीपेमेंट ऑफ ड्यूज। वहां पर टोटल चार पार्टीज कवर्ड है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, बैंक्स, डिबेंचर होल्डर्स एंड गवर्नमेंट। यहाँ पर ऑडिटर ने केवल दो लोगों को रिपोर्ट किया, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और बैंक्स, जबकि दो बचे रह गए गवर्नमेंट एंड डिबेंचर होल्डर। अगर गवर्नमेंट से या डिबेंचर होल्डर से कोई लोन नहीं लिया गया था तो भी रिपोर्टिंग करनी है,
The company has not taken any loan from debenture holders or government, and hence that reporting is not required. तो ये complete reporting नहीं है, क्योंकि केवल दो ही parties आपने cover करी, financial institutions और banks. बाकी दो parties government and debenture holders की कोई coverage नहीं है, तो ये incomplete reporting है. आगे देखिएगा. Auditor ने report किया, the management has conducted physical verification of fixed assets during the year, and we are informed that discrepancies noticed were not material. तो इस वाली रिपोर्ट में क्या गलती है? ऑडिटर कह रहे हैं कि मैनेजमेंट ने फिक्स्ड असेट्स की फिजिकल वेरिफिकेशन कर ली है और हमें बताया गया है कि वर्ड्स लिखे हैं वी आर इन्फॉर्म्ड दैट डिस्क्रिपेंसीज वर नॉट मटेरियल. तो शुरुआत करें तो अगर ये लिखते हैं आप वी आर इन्फॉर्म्ड दैट डिस्क्रिपेंसीज नोटिस वर नॉट मटेरियल, इसका मतलब ये हुआ कि आप मैनेजमेंट की कही बात कही गई बातों पर रिलाय कर रहे हो, अपना ऑडिट प्रोसीजर अप्लाई नहीं कर रहे हो. तो ऐसी बात हमने पहले भी देख ली है, इससे पहले क्वेश्चन आया था. तो गाइडेंस नोट ऑन इन्वेंट्री ऑडिट यही कहता है कि मैनेजमेंट के ऊपर एकदम से रिलाय करना इज नॉट एप्रोप्रिएट, यू हैव टू अप्लाई योर ओन कंप्लायंस प्रोसीजर्स एंड सब्सटेंटिव प्रोसीजर्स. दूसरी गलती क्या है? इस वाली रिपोर्टिंग में ऑडिटर ने यह नहीं बताया वेदर फिजिकल वेरिफिकेशन ऑफ फिक्स्ड असेट्स वाज कैरीड आउट एट रीजनेबल इंटरवल्स ऑफ. तो काफी सारी कारों की रिपोर्ट में ये वाला सेंटेंस एज इट इज देखने को मिल जाता है. कारों की रिक्वायरमेंट है कि आप रिपोर्ट करेंगे कि क्या मैनेजमेंट ने फिक्स्ड असेट्स को रीजनेबल इंटरवल्स से वेरीफाई किया है कि नहीं किया, लेकिन यहाँ पर रीजनेबल इंटरवल्स की बात तक नहीं है. अगर रीजनेबल इंटरवल्स की बात नहीं है तो ये भी अपने आप में इनकम्प्लीट रिपोर्टिंग है. तो बट यू नीड टू रिमेंबर दैट हैव टू रिपोर्ट वेदर फिक्स्ड असेट्स हैव बीन फिजिकली वेरीफाइड बाय द मैनेजमेंट और नॉट एट रीजनेबल इंटरवल्स. सो रीजनेबल इंटरवल्स की बात यहाँ पर नहीं हो रही है तो इनकम्प्लीट रिपोर्टिंग हो गई है. और दूसरी बात, जो वी आर इन्फॉर्म्ड दैट डिस्क्रिपेंसीज नोटिस मटेरियल, ये शब्द अपने आप में ही उचित नहीं है वी आर इन्फॉर्म्ड, क्योंकि इसको पढ़कर ऐसा लगता है कि मैनेजमेंट ने कहा और आपने उन पर यकीन कर लिया और अपना कोई भी ऑडिट प्रोसीजर अप्लाई नहीं किया. इसी के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम आगे देखें तो एक रिपोर्टिंग ये की गई, प्रोग्राम ऑफ फिजिकल वेरिफिकेशन इज रीजनेबल दो ऑल असेट्स नॉट वेरीफाइड, मैनेजमेंट इज इन प्रोसेस ऑफ आइडेंटिफाइंग डिस्क्रिपेंसीज इफ एनी ऑन सच वेरिफिकेशन. अब इसमें गलती क्या है? एक तरफ तो बता रहे हैं कि जो फिजिकल वेरिफिकेशन प्रोग्राम है फिक्स्ड असेट्स का वो रीजनेबल है, और दूसरी तरफ आप कहते हैं दो ऑल दी असेट्स आर नॉट वेरीफाइड. अगर वो रीजनेबल होता तो फिर सभी के सभी असेट्स को वेरीफाई हो जाना चाहिए था या मेजोरिटी असेट्स को वेरीफाई हो जाना चाहिए था. इसका मतलब क्या होगा? ये लैंग्वेज प्रॉपर नहीं है. सो प्रोग्राम फिजिकल वेरिफिकेशन या तो रीजनेबल नहीं है या फिर सारे के सारे असेट्स वेरीफाई हो गए हैं, लेकिन यहाँ दो ही बातें आपस में कॉन्ट्राडिक्टरी हो रही है. सो व्हाट वी नीड टू कैप्चर हियर इज द फिजिकल वेरिफिकेशन प्रोग्राम इफ हैड बीन रीजनेबल देन मोस्ट ऑफ द असेट्स आर सब्सटेंशियली ऑल द असेट्स हैव बीन वेरीफाइड. इसमें एक और कमी पेशी है, कारों के अंदर रिपोर्टिंग ये भी करनी होती है वेदर द प्रोग्राम ऑफ फिजिकल वेरिफिकेशन इज कैरीड आउट एट रीजनेबल इंटरवल्स और नॉट. सो ये रीजनेबल इंटरवल पे था कि नहीं था इसकी रिपोर्टिंग नहीं. सो रीजनेबल इंटरवल्स की रिपोर्टिंग ना होने की सूरत में भी ये इनकम्प्लीट रिपोर्टिंग हो जाती है. इसको आगे बढ़ने से पहले और ये लास्ट बुलेट पॉइंट पकड़ने से पहले मेरा एक प्रश्न है आपसे, वो प्रश्न देखिएगा. हमारे पास कारों की बात होती है तो कारों में आता है पैरा 3 सब पैरा 1. कारों के पैरा 3 सब पैरा 1 में जो रिपोर्टिंग होती है दैट इज रिपोर्टिंग अबाउट फिक्स्ड असेट्स. अगर हम आ जाए शेड्यूल 3 के अंदर, शेड्यूल 3 में प्रायर टू अमेंडमेंट जो बैलेंस शीट हेडिंग था, बैलेंस शीट आइटम हेडिंग वॉज फिक्स्ड असेट्स. बट अमेंडमेंट क्या हुआ? द न्यू हेडिंग इज प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट. नाउ द क्वेश्चन इज, अब जो ऐसे प्रश्न उठता, प्रश्न ही उठता है कि हाउ टू reconcile कारो reporting with Schedule 3 presentation. और यहां पर खास ध्यान देने वाली बात और भी है, especially when fixed assets means
fixed assets includes tangible as well as intangible assets. So, मैं एक बार फिर से इस बात को दोहरा देता हूँ. पैरा 3.1 में जो रिपोर्टिंग करनी है वो करनी है फिक्स्ड असेट्स के बारे में. शेड्यूल 3 के अंदर अगर हम अमेंडमेंट से पहले की बात करें तो बैलेंस शीट में जो आइटम हेडिंग था वो फिक्स्ड असेट्स था, लेकिन अमेंडमेंट होने के बाद जो अक्टूबर 18 में अमेंडमेंट आई उसके बाद क्या हुआ, द आइटम असेट्स वाज रीनेम्ड विद द न्यू नेम प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट. तो सवाल ये उठता है कि कारों के अंदर हम लिख रहे हैं फिक्स्ड असेट्स. एज अ रीडर ऑफ ऑडिट रिपोर्ट एंड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आई मे बी कंफ्यूज कि ऑडिटर साहब तो रिपोर्टिंग कर रहे हैं फिक्स असेट्स के ऊपर, लेकिन बैलेंस शीट में कोई भी आइटम ही नहीं है फिक्स असेट्स का, तो उसको कैसे रिकंसाइल करें क्योंकि नया हेडिंग आ चुका है. और एक बात जो इसमें साफ साफ लिखी गई है वो ये है कि जो फिक्स असेट्स हैं वो टेंजिबल भी हो सकते हैं इनटेंजिबल भी हो सकते हैं, तो इसको रिकंसाइल किया जाए. रिकंसाइल करने के लिए तरीका क्या होगा, इट्स माई पर्सनल सजेशन, जब आप इसको रिपोर्ट करें तो लिख सकते हैं कुछ ऐसे, वी रिपोर्ट दैट फिक्स्ड असेट्स कंप्राइजिंग प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट एंड अदर इंटेंजिबल्स. आई शुड से राइट अदर एंड इंटेंजिबल असेट्स. तो क्या होगा, इससे एक सिमिट्री आ जाती है बैलेंस शीट में और कारों में. अगर आप इस तरह के वर्ड्स यूज लिख लेते हैं, वी रिपोर्ट दैट फिक्स्ड असेट्स कंप्राइजिंग प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट एंड इंटेंजिबल असेट्स हैव बीन फिजिकली वेरीफाइड बाय द मैनेजमेंट एट रीजनेबल इंटरवल्स एंड नो मटेरियल डिस्क्रिपेंसीज वर नोटिस्ड बाय अस ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ दिस ईयर. तो खास ध्यान देने वाली बात क्या है कि हमें प्रेजेंटेशन जो है शेड्यूल 3 की वो रिकनसाइल करनी है कारों की रिपोर्टिंग से. इसमें आगे देखते हैं जो लास्ट पॉइंट मैंने छोड़ा था तो वापस आते हैं. और कारों में रिपोर्टिंग किया, द कंपनी हैज मेंटेन प्रॉपर रिकॉर्ड्स ऑफ इन्वेंटरी, नो मटेरियल डिस्क्रिपेंसीज वर नोटिस्ड ऑन फिजिकल वेरिफिकेशन ऑफ इन्वेंटरी एक्सेप्ट एज रिकॉर्डेड बाय एक्साइज डिपार्टमेंट एज पर नॉ. इसमें कुछ गलती है, आंसर इज यस. अब क्या लिखा ऑडिटर ने कि कंपनी ने इन्वेंटरी के प्रॉपर रिकॉर्ड्स मेंटेन किए हैं और इसके अंदर कोई मटेरियल डिस्क्रिपेंसी नहीं पाई गई जब फिजिकल वेरिफिकेशन हुआ, लेकिन एक डिस्क्रिपेंसी थी जो कि नोट की एक्साइज डिपार्टमेंट ने. तो सवाल ये उठता है जो मटेरियल डिस्क्रिपेंसी की हम बात कर रहे हैं ये वो कौन नोट करेगा, एक्साइज डिपार्टमेंट के कंपनी और ऑडिटर. तो एक्साइज डिपार्टमेंट ने डिस्क्रिपेंसी नोटिस की है उसका आपके लिए केवल एक इंडिकेशन है कि शायद ये डिस्क्रिपेंसी हो सकती है. आपने प्रोफेशनल जजमेंट में असेस करना है कि सही मायनों में एक्साइज डिपार्टमेंट द्वारा रिकॉर्ड की गई डिस्क्रिपेंसी आपके लिए मटेरियल डिस्क्रिपेंसी है कि नहीं. एक्साइज डिपार्टमेंट का रेफरेंस एज सच देना ठीक नहीं है बिकॉज इट इज द ऑडिटर्स कॉल टू रिपोर्ट वेदर एनी मटेरियल डिस्क्रिपेंसी इज देयर और नॉट. और इसमें अगर हम एक बात और करें, एक बात ध्यान देने वाली बात और, इस वाले सेंटेंस के अंदर ये तो कहा गया कि कंपनी हैज मेंटेन प्रॉपर रिकॉर्ड्स ऑफ इन्वेंटरी, लेकिन ये नहीं रिपोर्ट किया गया वेदर इन्वेंटरी हैज बीन फिजिकली वेरीफाइड एट रीजनेबल इंटरवल्स ऑफ नॉट. सो रीजनेबल इंटरवल वेरिफिकेशन इन्वेंटरी इज ऑल्सो एब्सेंट. तो ये इस मायने में भी एक इनकम्प्लीट रिपोर्टिंग है. और जितनी बातें मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ ये ऐसा नहीं है कि मैंने एग्जांपल्स अपने मन से बनाया, ये सारे वो वाले एग्जांपल्स हैं जो हम जब बैलेंस शीट रिव्यू करते हैं फाइनेंशियल रिपोर्टिंग रिव्यू बोर्ड में तो वहां पर ही सारी चीजें सामने आती हैं. तो प्राइमा फेसी लगता है कि सब कुछ ठीक से रिपोर्ट हुआ है, लेकिन ठीक से रिपोर्ट नहीं हुआ, टेक्निकली इस रिपोर्टिंग में एरर्स हैं, गलतियां हैं. तो जो लास्ट बुलेट पॉइंट है इसके अंदर जो एक एरर है, गलती है, वो ये है कि एक्साइज डिपार्टमेंट की आप रेफरेंस दे रहे हो जबकि प्रोसेस आपको खुद का लगाना था. दूसरी गलती क्या है कि ये नहीं बताया गया कि इन्वेंटरी का जो फिजिकल वेरिफिकेशन है वो रीजनेबल इंटरवल्स पर हुआ है कि नहीं हुआ है. एक चैट में क्वेश्चन पॉपअप हुआ है अभी, हाउ टेंजिबल असेट्स बी फिजिकली वेरीफाइड. सी इंटेंजिबल असेट्स कैन बी फिजिकली वेरीफाइड बाय वर्च्यू ऑफ देयर डॉक्यूमेंटेशन. जो हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है वो कहते हैं कि जो सेल्फ जनरेटेड इंटेंजिबल्स हैं उनको आप अकाउंट फॉर नहीं कर सकते. इसका मतलब ये हुआ कि जो इंटेंजिबल्स में एक्वायर कर रहा हूँ उनको तो अकाउंट फॉर कर सकता हूँ. तो मान लीजिए कि मैंने कंपनी को परचेज किया और कंपनी की जो नेटवर्थ थी वो 100 रुपीज थी, कंपनी को परचेज करने के लिए मैंने 150 रुपये दिए, तो 50 रुपये मैंने पे किए, क्या हो जाएगा मेरा गुडविल. 50 रुपये मैंने एक्स्ट्रा पे किए हैं, इसके लिए मेरे पास कोई प्रूफ तो होगा, कोई डॉक्यूमेंटेशन तो होगी. आंसर इज यस, डॉक्यूमेंट
मैंने पेमेंट किया वो ट्रेल होगी, जो मेरा एमओयू बना वो ट्रेल होगी, जो मेरे कॉन्ट्रैक्ट्स बने, स्कीम बनी मर्जर की वो होगी। तो बाय वर्चू ऑफ दीज वेरी पेपर्स एंड डॉक्यूमेंट्स आई वुड बी एबल टू फिजिकली वेरीफाई इंटेंजिबल्स। सो इन सिंपल वर्ड्स, इंटेंजिबल्स कैन बी वेरीफाइड फिजिकली, यस, बाय वर्चू ऑफ देयर डॉक्यूमेंटेशन इटसेल्फ। आगे बढ़ते हैं। कारों के अंदर और गलतियां देखिए, गलतियां क्या क्या मिलती हैं। कारों की रिपोर्टिंग की गई, द पार्टीज टू हुम लोन्स हैव बीन गिवन बाय द कंपनी आर रिपेइंग द प्रिंसिपल अमाउंट्स एज स्टिपुलेटेड एंड इंटरेस्ट देयर ऑन वेयर एप्लीकेबल। और उसके बाद क्या रिपोर्टिंग हुई है, क्लोज नंबर डी। इसमें टोटल चार क्लोजेज हैं, मैं केवल गलती वाले क्लोज लिए हैं यहाँ पर। क्लोज नंबर डी में क्या रिपोर्टिंग करी गई, इन केस ऑफ ओवरड्यू अमाउंट्स एक्सीडिंग ₹1 लाख रीजनेबल स्टेप्स हैव बीन टेकन बाय द कंपनी फॉर रिकवरी ऑफ प्रिंसिपल अमाउंट एंड इंटरेस्ट एंड नेसेसरी प्रोविजंस हैव बीन मेड वेयर एवर सच अमाउंट्स अपीयर टू बी डाउटफुल ऑफ रिकवरी। अब इसमें गलती क्या है, देखिए दोनों रिपोर्टिंग ही कॉन्ट्राडिक्टरी है। एक तरफ तो आप रिपोर्ट कर रहे हो कि जिन पार्टीज को लोन दिया कंपनी ने, दे आर पेइंग द प्रिंसिपल अमाउंट्स एज स्टिपुलेटेड, वो समय पर प्रिंसिपल अमाउंट्स को रिपे कर रही है एंड इंटरेस्ट इज ऑल्सो बीइंग रिपेड वेल वेल इन टाइम। और दूसरी तरफ रिपोर्टिंग क्या कर रहे हैं आप, कि जो ओवर ड्यू अमाउंट है 1 लाख से ऊपर की, उनको करने के लिए रीजनेबल स्टेप्स लिए हुए हैं। तो आपस में दोनों जो ये रिपोर्ट है कॉन्ट्राडिक्टरी हो रही है। सो व्हाट यू हैव टू रिपोर्ट इज, यू हैव टू मेक अ क्रॉस रेफरेंस हियर दैट पार्टीज टू हुम एक्सेप्ट एज रिपोर्टेड इन क्लॉज बी। तो ये कॉन्ट्राडिक्शन खत्म हो जाएगा। सो आप इसको कॉन्ट्राडिक्टरी चीजों को खत्म करने के लिए क्रॉस रेफरेंस दे दें या कुछ और स्पेसिफाई कर दें। वो क्या है कि एक तरफ तो आप बता रहे हैं कि प्रिंसिपल अमाउंट्स आर बीइंग रीपेड एज स्टिपुलेटेड, दूसरी तरफ बता रहे हैं कि 1 लाख से ऊपर के जो भी ओवरड्यू अमाउंट्स हैं उनको रिकवर करने के लिए रीजनेबल स्टेप्स लिए जा रहे हैं। दूसरा, इसमें यह भी नहीं बताया गया कि जो लोन्स दिए गए थे क्या वो कंपनी के लिए प्रिजुडिशियल थे कि नहीं। सो यू ऑल्सो नीड टू रिपोर्ट दैट द लोन्स गिवन वर प्रिजुडिशियल टू द इंटरेस्ट ऑफ कंपनी। और आगे देखिएगा, द कंपनी इज रेगुलर इन डिपॉजिटिंग अनडिस्प्यूटेड स्टैच्युटरी ड्यूज इंक्लूडिंग प्रोविडेंट फंड, इन्वेस्टर एजुकेशन एंड fund, employee state insurance, income tax, sales tax, etc., etc. Late deposit, if any, has been attached in form 3CD attached. इसमें क्या गलती है? सबसे पहली गलती थी जो एकदम गलती है, apparent गलती है। वो जो apparent गलती है, वो ये है, late deposit, if any, has been attached in form 3CD attached. Form 3CD का reference यहाँ पर वैसे ही नहीं आएगा। Form 3CD goes to income tax act and we are reporting in companies act. So 3CD का reference देना ही गलत है। दूसरी गलती क्या है? इसमें ये तो बताया गया कि कंपनी इज रेगुलर इन डिपॉजिटिंग अनडिस्प्यूटेड स्टैच्युटरी ड्यूज, लेकिन आप देखें इसमें एक चीज और शामिल कर ली है, इन्वेस्टर एजुकेशन एंड प्रोटेक्शन फंड। अब आईपीएफ की बात आप कर रहे हो, ये रिपोर्टेबल 7 के अंदर, तो डुप्लीकेसी ऑफ रिपोर्टिंग हो रही है। और तीसरी गलती क्या हो रही है इसमें, तीसरी गलती ये हो रही है, इसमें ये नहीं बताया गया कि क्या कोई डिस्प्यूट स्टैच्युटरी ड्यूज पर था कि नहीं था। बिकॉज वी ऑल्सो नीड टू रिपोर्ट वेदर देर आर एनी डिस्प्यूट और नॉट इन रिस्पेक्ट ऑफ स्टैच्युटरी ड्यूज। सो ये जो गलतियां हैं आपके सामने है। अब मेरा सवाल है आपसे इस मामले में, मान लीजिए कंपनी है आरएसटी लिमिटेड, ग्रेच्युटी इज पेबल अंडर पेमेंट ऑफ ग्रेच्युटी एक्ट एंड बोनस is also payable and bonus is payable under payment of bonus act. The company has delayed in making such payments question whether such delay in payments of gratuity and bonus is reportable under paragraph 7 of paragraph. तो जब gratuity को pay करने में और bonus को pay करने में delay हुआ, क्या उसकी रिपोर्टिंग कारों में करनी है? आपको कोई आंसर हो तो आप चैट विंडो में दे सकते हैं। डिले मेड इन पेमेंट्स इज रिपोर्टेबल अंडर पैरा 3(7) ऑफ कारों।
पैरा 3-7 जो बात करता है वो बात इसी चीज की करता है, दैट इज कैश रिड्यूस। क्या रिपोर्टिंग होगी इसकी? एनी आइडिया, एनी आंसर? नो आइडिया, नो आंसर? और वी हैव द आइडिया बट वी डोंट वांट टू आंसर। देखिएगा, वी हैव टू बी केयरफुल अबाउट वन थिंग। डिफरेंस इज देयर बिटवीन स्टैचरी ड्यूज एंड स्टैचरी ऑब्लिगेशंस, आई कैन से स्टैचरी लायबिलिटी आल्सो। स्टैचरी ड्यूज दे आर पेबल टू गवर्नमेंट, स्टैचरी ऑब्लिगेशंस लाइक इन माई क्वेश्चन पेबल टू अदर्स लाइक इंक्विजिटर। तो आप इस क्वेश्चन में देखिएगा कि अमाउंट पेबल है वो स्टैचरी ड्यूटी है, क्योंकि जो अमाउंट पेबल है ये पेबल है इसको, एम्प्लॉइज को, और कारा मुझे रिपोर्टिंग करनी होती है, वो रिपोर्टिंग करनी होती है हमें कि स्टैचरी ड्यूज को पे करने में आप रेगुलर थे कि नहीं थे। तो इसी वजह से क्या याद रखना है कि अगर मान लीजिए किसी कंपनी ने ग्रेचुटी टाइम से पे नहीं किया, बोनस टाइम से पे नहीं किया, तो आप उसकी रिपोर्टिंग कारों में नहीं करेंगे। ये खास बात ध्यान रखने वाली है यहाँ पर। इस क्वेश्चन के अंदर जो एक खास चीज थी वो मैंने कवर करी ही है, और एक मैं आपको यहाँ पर ऑप्शन देना चाहूंगा। आईपीएफ डिपॉजिट डिले आर नॉट रिपोर्टेबल अंडर कारो, दे आर रिपोर्टेबल एज पर रूल 11 ऑफ ऑडिट रूल्स ऑन द फेस ऑफ ऑडिट रिपोर्ट। तो अगर आप पुरानी ऑडिट रिपोर्ट से कॉपी पेस्ट करते होंगे तो गलती हो सकती है। आईपीएफ को अगर कोई डिपॉजिट डिले हुआ है तो वो आपको रिपोर्ट करना है ऑन द फेस ऑफ ऑडिट रिपोर्ट, नॉट इन द कारो। कारो के अंदर से ये वाली बात हटा दी गई। यहाँ तो कोई डाउट होता पूछ लीजिए, नहीं तो फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। देखिएगा, कारों के अंदर गलती, कारों में कुछ रिपोर्ट की गई अकॉर्डिंग टू द इंफॉर्मेशन एंड एक्सप्लेनेशन गिवन टू अस, नो फ्रॉड ऑन और बाय द कंपनी हैज बीन नोटिस्ड और रिपोर्टेड ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ आवर ऑडिट। ये वाला सेंटेंस बड़ा कॉमन सेंटेंस है और काफी ऑडिटर्स की रिपोर्ट में देखने को मिलता है। अगर आप अपने ऑफिस में हो तो आप भी अपनी रिपोर्ट देखिएगा, शायद वाला पैराग्राफ आपकी रिपोर्ट में भी हो। इसमें गलती क्या है ये सोचने वाली बात है। आप देखिएगा, इसमें लिखा गया है, ऑडिटर लिखते हैं, नो फ्रॉड ऑन और बाय द कंपनी हैज बीन नोटिस्ड और रिपोर्टेड ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ आवर ऑडिट। आई एम्फसाइज द वर्ड्स ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ आवर ऑडिट। कारों में जो रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट है वो है ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ ईयर, ड्यूरिंग द ईयर सॉरी। तो ये वर्ड्स लिखना ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ आवर ऑडिट अपने आप में गलती है, कि कारों की जो रिपोर्टिंग है वो होती है ड्यूरिंग द ईयर। अगर आप बेयर लॉ देखेंगे, कारों के अंदर जो अल्फाज हुए हैं वो यूज हुए हैं ड्यूरिंग द ईयर, ये वर्ड्स नहीं लिखने हैं ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ आवर ऑडिट। अगली गलती देखिएगा, वेरिफिकेशन ऑफ फिक्स्ड असेट्स इज कवर्ड अंडर अ स्कीम ऑफ वेरिफिकेशन ओवर अ पीरियड ऑफ 3 इयर्स, नो सीरियस डिस्क्रिपेंसी वाज नोटिस्ड ऑन सच वेरिफिकेशन ड्यूरिंग द पीरियड। तो ये गलती तो ऑलमोस्ट रिपीटेड है जो पहले मैंने पॉइंट कवर किया, जिसे इसका इंटरप्रिटेशन आ जाता है। एक तो ये कि जो फिक्स असेट्स है ये वाले टर्म्स रिकनसाइल होंगे शेड्यूल 3 से। दूसरी गलती क्या है यहाँ पर, ये तो बता रहे हैं आप कि फिक्स असेट्स इज कवर्ड अंडर अ स्कीम ऑफ वेरिफिकेशन ओवर अ पीरियड ऑफ 3 इयर्स, लेकिन ये नहीं बता रहे वेदर दिस स्कीम ऑफ वेरिफिकेशन इज बीइंग कैरिड आउट एट रीजनेबल इंटरवल्स और नॉट। सो अगर इंटरवल्स की बात यहाँ पर नहीं कर रहे हैं तो अपने आप में क्या हो जाएगा, It will be nothing but a kind of incomplete CARO reporting. So CARO reporting के अंदर reasonable intervals की बात भी आपको करनी पड़ेगी। एक सवाल आया चैट विंडो में, if the fraud is committed by employee, then it will fall under the said clause of fraud or not? Answer is yes. अगर employee ने कोई fraud किया है तो ये पैरा नंबर 3-7 में नहीं आएगा,
पैरा नंबर 37 जो है स्टैच्यूरी ड्यूज का है। अगर एम्प्लॉय फ्रॉड कर रहा है तो उसकी रिपोर्टिंग जो होगी वो पैरा नंबर 3-10 में होगी। पैरा नंबर 3-10 में दो फ्रॉड्स की रिपोर्टिंग की जाती है, एक तो वो फ्रॉड जो कंपनी ने किया है, एक वो फ्रॉड जो कंपनी के ऑफिसर्स या एम्प्लॉयज ने किया है। जो क्वेश्चन अभी चैट विंडो में आया है उस क्वेश्चन की कोई भी रिपोर्टिंग पैरा नंबर 37 में नहीं होगी, बिकॉज पैरा 37 डील्स विद स्टैच्यूरी ड्यूज, बट इस रिपोर्टिंग जो होगी फ्रॉड कमिटेड बाय एम्प्लॉय की जो रिपोर्टिंग होगी इट विल गो टू पैरा नंबर 3 सब पैरा नंबर 10। तो आई बिलीव ये जो क्वेश्चन है आई हैव रिजॉल्व्ड इट, आगे बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन आपके सामने पेश कर रहा हूँ, कोशिश कीजिएगा इसका जवाब चैट विंडो में देने की। अगर आप में से कोई ऐसा पार्टिसिपेंट है आज के सेमिनार में जिसने मेरा सेमिनार पहले भी कभी सुना हुआ है तो वो प्लीज इसको आंसर ना करें, बाकी लोग जरा ट्राई करिएगा इसको आंसर करने की। सो क्वेश्चन कुछ ऐसा है, लास्ट ईयर कारो वॉज एप्लीकेबल, करंट ईयर एंड देन नेक्स्ट ईयर कारो इज नॉट एप्लीकेबल बट स्टिल इट वॉज रिपोर्टेड बाई द ऑडिटर, सो इज देयर एनी इम्प्लीकेशन। अगर इसको एक सेंटेंस में क्वेश्चन को ले, क्वेश्चन ये है कि इफ दी कंपनीज ऑडिट रिपोर्ट ऑर्डर वाज एप्लीकेबल इन द लास्ट ईयर बट इट इज नॉट एप्लीकेबल इन द करंट ईयर बट स्टिल द ऑडिटर इश्यूड कारो, वेदर देयर वुड बी एन ऑन द ऑडिटर। कंपनी से तो कोई लेन देन है ही नहीं यहाँ पर क्योंकि ऑडिट रिपोर्ट तो ऑडिटर ने बनानी है। अगर इसमें छोटा सा एग्जाम्पल फ्रेम करें तो मान लीजिए कंपनी है एबीसी प्राइवेट लिमिटेड, एबीसी प्राइवेट लिमिटेड का 17-18 का डेटा देखिएगा, इन द ईयर 17-18 एबीसी प्राइवेट लिमिटेड का जो पेड अप शेयर कैपिटल था 40 लाख था, टर्नओवर था 2.50 करोड़ था और 17-18 में कारो एप्लीकेबल था तो कारो की रिपोर्टिंग की गई। करंट ईयर में आ जाते हैं 18-19 में, 18-19 के अंदर जो पेड अप शेयर कैपिटल था वो 40 लाख था, टर्नओवर जो था 1.90 करोड़ था और कारो की रिपोर्टिंग भी की गई थी यहाँ पर, तो कारो एप्लीकेबल था। नेक्स्ट ईयर 19-20 के अंदर एबीसी प्राइवेट लिमिटेड बन जाता है स्मॉल कंपनी और कारो फिर भी रिपोर्ट कर दिया गया। अब स्मॉल कंपनी कैसे बना, स्मॉल कंपनी बनता है ऑन द बेसिस ऑफ प्रीसीडिंग ईयर डेटा। अगर हम एक बार कंपनी लॉ की बात कर लें थोड़ी सी, तो कंपनी लॉ के अंदर वी डू हैव सेक्शन 2 क्लोज नंबर 85। ये क्या कहता है, स्मॉल कंपनी इज ए प्राइवेट कंपनी विच फुलफिल्स बोथ द फॉलोइंग कंडीशंस। तो अगर एक प्राइवेट कंपनी नीचे दी गई दोनों शर्तों को पूरा कर दे तो ये बन जाती है आपकी स्मॉल कंपनी। पहली शर्त क्या है, पेड अप शेयर कैपिटल, उसका पेड अप शेयर कैपिटल है दैट इज लेस देन इक्वल टू रुपीज 50 लाख एंड, मैंने एंड को बोल्ड इसलिए कि दोनों शर्तें पूरी करनी है, एंड इट्स टर्नओवर एज पर लास्ट पीएनएल इज अप टू दैट इज लेस देन इक्वल टू रुपीज 2 करोड़। अगर दोनों शर्तें पूरी हो जाती हैं तो जो कंपनी है बन जाएगी स्मॉल कंपनी। और कारो क्या कहता है, कारो में लिखा गया, कारो में लिखा गया कारो इज नॉट एप्लीकेबल ऑन स्मॉल कंपनी। स्मॉल कंपनी पे तो कारो एप्लीकेबल होगा नहीं। अगर इसी वाले डेटा का फिर से लें तो मेरे पास कंपनी है एबीसी प्राइवेट लिमिटेड, 17-18 के अंदर कारो एप्लीकेबल था बिकॉज हम ये मान लेते हैं कि पिछले साल के हिसाब से इसका पेड अप शेयर कैपिटल और टर्नओवर क्राइटेरिया फुलफिल नहीं हो रहा था, स्मॉल कंपनी नहीं बनी, कारो एप्लीकेबल हो गया। 18-19 में अगर हम आ जाएं तो 18-19 के अंदर पहले हमें चेक करते हैं कि पिछले साल के हिसाब से एबीसी प्राइवेट लिमिटेड स्मॉल कंपनी बना के नहीं बना। 18-19 के अंदर अगर हम पुराना साल देखें तो एज पर 17-18 ईयर पेड अप शेयर कैपिटल वाली शर्त तो पूरी हो जाती है कि 50 लाख से कम है कैपिटल, लेकिन टर्नओवर जो है वो 2 करोड़ से ऊपर है, 2.5 करोड़ का टर्नओवर है। इसका मतलब क्या होगा कि 18-19 में पिछले साल के हिसाब से देखा जाए तो एबीसी प्राइवेट लिमिटेड स्मॉल कंपनी नहीं बनती और कारो एप्लीकेबल रहेगा। अब 19-20 में आ जाते हैं, जिससे पहले हमें चेक करते हैं कि एबीसी प्राइवेट लिमिटेड स्मॉल कंपनी बना के नहीं बना। 19-20 में 18-19 के डेटा के हिसाब से एबीसी प्राइवेट लिमिटेड का पेड अप शेयर कैपिटल 50 लाख से कम है
और टर्नओवर 2 करोड़ से कम है। दोनों शर्तें पूरी हो जाती हैं और इसकी वजह से साल 19-20 में एबीसी प्राइवेट बन जाता है स्मॉल कंपनी, और जैसे ही एबीसी प्राइवेट लिमिटेड स्मॉल कंपनी बन जाता है कार्बन्स पर एप्लीकेबल नहीं होगा। और सवाल ये उठता है कार्बो तो एप्लीकेबल नहीं था 19-20 के अंदर, उसके बावजूद भी एबीसी प्राइवेट लिमिटेड के ऑडिटर ने कारो की रिपोर्टिंग कर दी। तो अब इशू ये आता है कि अगर कारो एप्लीकेबल नहीं था उसके बावजूद भी कारो की रिपोर्ट इशू कर दी जाती है तो क्या ऑडिटर्स पर कोई इम्प्लीकेशन होंगे? एनी आंसर, कोई आंसर आप देना चाहेंगे? सो यहाँ पर मैं आपको आंसर डिस्प्ले करता हूँ, आई थिंक मोहित जी इज नॉट ऑन द पैनल। देखिएगा इसका आंसर क्या है। इसके जो इम्प्लीकेशंस होंगे दो जगह होंगे, एक तो होगा चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट में और एक होगा आपका कंपनी एक्ट में। मैं ये नहीं कहूंगा कि ऐसा होगा ही होगा, बट देर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ इम्प्लीकेशंस। तो जस्ट सी व्हाट कंपनी लॉ सेज एंड चार्टर्ड अकाउंटेंट्स एक्ट सेज। सो क्वेश्चन वाज, इज देयर एनी इम्प्लीकेशन इफ कारो इज नॉट एप्लीकेबल इन द करंट ईयर बट स्टिल इट वाज रिपोर्टेड बाय द ऑडिटर? आंसर इज यस। अंडर सी एक्ट इम्प्लीकेशंस विल अराइज बिकॉज एज पर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स एक्ट डिस्क्लोजर ऑफ क्लाइंट्स इंफॉर्मेशन विदाउट लीगल रिक्वायरमेंट्स विल रिजल्ट इन प्रोफेशनल मिसकंडक्ट। तो क्लाइंट कल को कह सकता है आपके लिए कि भाई कारो एप्लीकेबल था मेरी कंपनी पर, आप कहेंगे नहीं कारो तो एप्लीकेबल नहीं था, तो वो कहेंगे फिर आपने इसको रिपोर्ट क्यों किया? क्योंकि आपकी रिपोर्टिंग की वजह से मेरी कंपनी में जो डिफॉल्ट हुआ है स्टैचुरी ड्यू को पे करने का वो सबको पता चल जाता है, तो ये कंपनी के लिए ठीक नहीं है, तो इट इज प्रिजुडिशियल अगेंस्ट द कंपनी कि आपने ऐसा रिपोर्ट कर लिया, तो देर कुड बी इम्प्लीकेशन फाइल्स अ कंप्लेंट। दूसरा जो इम्प्लीकेशन है वो आ सकता है कंपनी एक्ट में सेक्शन 147 में। आप कंपनी लॉ देखिएगा सेक्शन 147 सबसेक्शन 2 देखिएगा खास तौर पर। तो सेक्शन 147 सबसेक्शन 2 कहता है अगर ऑडिटर ने रिपोर्ट करते वक्त सेक्शन नंबर 143 को कंप्लाई नहीं किया तो प्रिस्क्राइब्ड पेनल्टीज लेवी हो सकती हैं। अब वहां पर जो लिखा गया क्या लिखा गया, सेक्शन 143 कंप्लाई नहीं किया, सेक्शन 143 के अंदर टोटल 13 सबसेक्शंस आते हैं, उसमें से सेक्शन नंबर 11 है वो कारों की बात करता है। इसका मतलब क्या हुआ, ओवरऑल सेक्शन 143 की कॉन्ट्रवर्शन होती है तो पेनल्टीज हैं सेक्शन नंबर 147 के अंदर। तो ओवरऑल 143 में से एक कंपोनेंट जो है कारो का भी है, और अगर कारो वाला सेक्शन आपने कंप्लाई नहीं किया तो उस केस में 147 की पेनल्टीज प्रोसीडिंग्स हो सकती हैं। इसमें यहाँ पर ये भी ऐड करना चाहूंगा ऑफ क्लाइंट्स इंफॉर्मेशन विदाउट लीगल रिक्वायरमेंट्स का तो क्लॉज कहीं ना कहीं इम्पैक्ट करेगा ही करेगा। देयर कुड बी वन मोर इम्पैक्ट, ग्रॉस नेग्लिजेंस इन ड्यूटीज, कि जो ऑडिटर यही चेक नहीं कर रहा कि कारो एप्लीकेबल है कि नहीं है कंपनी पर, इस बात की क्या एश्योरेंस है कि उसने बुक्स ऑफ अकाउंट्स को भी ठीक से चेक किया होगा। सो इट मे ऑल्सो लीड टू इम्प्लीकेशन ऑफ नथिंग बट ग्रॉस नेग्लिजेंट सिनेरियो बाय ऑडिटर। ग्रॉस नेग्लिजेंस वाली बात सकती है। बिफोर आई प्रोसीड फर्दर, एक क्वेश्चन मैंने देखा था चैट विंडो में, क्वेश्चन कैन यू हेल्प इन फिक्स्ड असेट्स पॉइंट हाउ इट शुड बी लाइक। सो ये जो क्वेश्चन जिस भी पार्टिसिपेंट का है मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि एग्जैक्टली आप पूछना क्या चाह रहे हैं। सर, आपने फिक्स्ड एसेट्स में काफी कुछ बताया है कि वी शुड राइट इंस्टेड ऑफ फिक्स्ड एसेट वी शुड पॉइंट आउट कि इट शुड बी प्लांट प्रॉपर्टी एंड इक्विपमेंट, हाँ जी एंड आपने वेरिफिकेशन के लिए भी बोला कि रीजनेबल पीरियड हमें लिखना चाहिए, तो थोड़ा सा आप हमें इसमें गाइड कर सकते हैं? लाइक वी राइट एज फिजिकल एसेट्स हैव बीन फिजिकली वेरीफाइड बाय द मैनेजमेंट इन अ फेज्ड मैनर डिजाइन टू कवर ऑल द आइटम्स ओवर अ पीरियड ऑफ 3 ईयर्स which in our opinion is reasonable having regard to the size of the company and nature of its business. हम बिल्कुल लोग रिपोर्टिंग है आपकी। ये ठीक है, बस यही आई जस्ट वांटेड टू कंफर्म। हाँ, इससे ये साबित हो जाता है मेरा ख्याल दीपाली जी कि आपने अपनी ऑडिट रिपोर्ट ठीक बनाई। हाँ सर, मोर और लेस अच्छा, सर आपसे मतलब टेली हो रहा है इसमें बस एंड एक थैंक यू चीज, मेरे को। इसमें जो एक चीज ऐड करनी है बस वो ऐड ये कर दीजिएगा कि जब फिक्स असेट्स को लिख रहे हैं उसमें साथ में ऐड कर दीजिए कंप्राइजिंग प्रॉपर्टी प्लांट एंड हाँ सर, इक्विपमेंट इंटेंजिबल्स, तो एक वो राइट एडिशन सर, जरूर ये कर। मैंने नहीं कर रही थी। ठीक है सर, थैंक यू सर। यहाँ से आगे बढ़ते हैं, आपके काफी सारे क्लाइंट्स ऐसे होंगे जो टैली सॉफ्टवेयर, बीजी सॉफ्टवेयर और कोई अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर यूज करते होंगे। सो आई एम नॉट क्वेश्चनिंग द ब्रांड वैल्यू ऑफ दीज कंपनीज, बट आई एम क्वेश्चनिंग वन ऑफ द रिक्वायरमेंट्स ऑफ कंपनीज है। अभी टैली और बीजी या इस तरह सॉफ्टवेयर की हम बात करें तो कुछ ऐसा मिलता है
अनलेस एंड अनटिल कंट्रोल्स आर गुड, क्या देखने को मिल जाता है, मान लीजिए आपने कोई जर्नल एंट्री कर रखी थी 2 दिसंबर 2019 को और बैलेंस शीट फाइनल कर रहे हैं आप मान लीजिए 6 अप्रैल 2020 को, 1 मिनट के लॉकडाउन वगैरह भूल जाइए आप, 2 दिसंबर 2019 को आपने जर्नल एंट्री पास कर रखी टैली के अंदर, इट कुड बी एनी जर्नल एंट्री, और अप्रैल में बैठकर आप जब अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ड्रॉ कर रहे थे, बुक्स ऑफ अकाउंट फाइनल कर रहे थे करंट ईयर के लिए, तो आपको लगा वो एंट्री जो है ठीक नहीं है, थोड़ा सा उसको ठीक करने की आवश्यकता है। आपने क्या किया, उस एंट्री को ओपन अप किया और उसको अल्टर कर दिया, या आपने उस एंट्री को डिलीट कर दिया। सो क्वेश्चन उठ जाता है कि जो इस तरह अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर्स हैं जो आपको बैक डेट में जाके एंट्री डिलीट करने की या ऑल्टर करने की इजाजत देते हैं, क्या इसके लिए कंपनी लॉ में कोई रिक्वायरमेंट है? और ये कोई अमेंडमेंट है, अगर कोई सोचे कि मैं जो बात कर रहा हूँ अमेंडमेंट है या अमेंडमेंट भी नहीं है, कंपनी लॉ की जो रिक्वायरमेंट बात कर रहा हूँ ये राइट फ्रॉम डे वन ऑफ न्यू कंपनीज एक्ट है 1/4/2014 से। तो देखिएगा इसके लिए बैकग्राउंड समझते हैं पहले, हमारे पास आता है सेक्शन नंबर 128। अब जो सेक्शन नंबर 128 है ये क्या कहता है कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स कैन बी मेंटेन इलेक्ट्रॉनिकली और मैनुअली, और साथ में क्या लिखा गया है कि बुक्स ऑफ अकाउंट कैन बी मेंटेन इलेक्ट्रॉनिकली इन दी प्रिस्क्राइब्ड मैनर। अगर आप बेर एक्ट देखेंगे तो वहां पर वर्ड्स लिखे हैं इन दी प्रिस्क्राइब्ड मैनर, तो जो प्रिस्क्राइब्ड मैनर जहां पे लिखा जाता है उसके रूल्स आ जाते हैं। तो अब सवाल ये उठता है कि प्रिस्क्राइब्ड मैनर ऑफ मेंटेनिंग इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स क्या होगा, इसके लिए हमारे पास आता है रूल नंबर 3 सब रूल नंबर 2 ऑफ कंपनीज अकाउंट्स रूल्स 2014। सो जो कंपनी का रूल नंबर 3-2 है वो क्या बात करता है, एक बार उसको समझते हैं। इसमें खास तौर पर जो आप देखेंगे मैंने कुछ इसमें सेंटेंसेस हैं जो अंडरलाइन और बोल्ड रखे हैं उनको जरा गौर फरमाइएगा। लिखा गया है द बुक्स ऑफ अकाउंट एंड अदर रिलेवेंट बुक्स एंड पेपर्स शैल बी रिटेन्ड कंप्लीटली इन द फॉर्मेट इन विच दे वर ओरिजिनली जनरेटेड सेंट और रिसीव्ड, आई एम्फसाइज ऑन द वर्ड ओरिजिनली जनरेटेड सेंट और रिसीव्ड, और इन अ फॉर्मेट विच शैल प्रेजेंट एक्यूरेटली द इंफॉर्मेशन जनरेटेड सेंट और रिसीव्ड, एंड यहाँ से हमारे लिए कुछ खास बात आती है, एंड इंफॉर्मेशन कंटेन्ड द इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स शैल रिमेन कंप्लीट एंड अनऑल्टर्ड, एंड बिकॉज ऑफ दिस रूल राइजेस डज दिस मीन दैट बुक्स मेंटेन इन सॉफ्टवेयर व्हिच अलाउ ऑल्टरेशन और बैक डेट एंट्री आर नॉट एज पर लॉ, फॉर एग्जाम्पल टैली बीजी एटसेट्रा। आपका क्या व्यू पॉइंट है इसके लिए? क्योंकि तो ये पॉइंट जब आप सोचते हैं तो उसके बाद अगला प्रश्न आता है कि रिपोर्टिंग कैसे करेंगे ऑडिट रिपोर्ट। मैं यहाँ पर अज्यूम कर रहा हूँ कि टैली में और बीजी में ऐसे कंट्रोल्स नहीं है जो तो कि बैक डेट से होने वाली एंट्री को रोक सके। आइडियली अच्छी अकाउंटिंग होनी चाहिए थी, वो ये होनी चाहिए थी कि जो एंट्री आपने 2 दिसंबर को करी है अगर वो एंट्री आपको गलत लगती है या ठीक नहीं लगती है तो आप उसको बैक डेट से करने की बजाय या बैक डेट पर जाकर डिलीट करने की बजाय 6 अप्रैल को जब बैठ के आप अकाउंट फाइनल कर रहे हैं तो आप एक रेक्टिफिकेशन एंट्री डालते, जैसा कि कभी हम सीए करते थे तो चैप्टर पढ़ते थे ट्रायल बैलेंस रेक्टिफिकेशन, तो रेक्टिफिकेशन एंट्री डालनी चाहिए थी। लेकिन इंस्टेड ऑफ पुटिंग अप अ रेक्टिफिकेशन एंट्री बट यू डिड यू ऑल्टर द एंट्री और यू डिलीटेड द एंट्री इटसेल्फ, तो क्या ठीक है? आंसर इज नो, इट इज नॉट राइट, बिकॉज इफ इट हैपेंस इट इज अ कॉन्ट्रावेंशन ऑफ रूल 3(2) ऑफ कंपनी 2014। और ये मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इसकी ऑडिट रिपोर्ट रिक्वायरमेंट आपके कंपनी एक्ट में लिखी गई है। कंपनी एक्ट में वी डू हैव सेक्शन नंबर 143 सेक्शन बी सॉरी सेक्शन नंबर 143 3 बी एंड एच, क्लॉज नंबर बी और एच जो है सेक्शन नंबर 143(3) का वो क्या कहता है, ऑडिटर्स हैव टू रिपोर्ट वेदर बुक्स ऑफ अकाउंट्स हैव बीन कैप्ट नॉट, आई एम्फसाइज यू प्रॉपरली, ऑडिटर को रिपोर्ट करना है कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स कंपनी ने प्रॉपरली मेंटेन किया है कि नहीं किया है। अब प्रॉपरली की परिभाषा कहाँ से आएगी, नथिंग बट रूल नंबर 3-2 से आएगी। दूसरी बात क्या जाती है, इंटरनल कंट्रोल और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की, तो सेक्शन नंबर 143(3) आई जिन कंपनीज पर भी एप्लीकेबल है उनकी ऑडिटर्स को रिपोर्ट करना होता है इफेक्टिवनेस एंड एग्जिस्टेंस ऑफ इंटरनल कंट्रोल्स ओवर फाइनेंशियल रिपोर्टिंग। तो यहाँ पर आईटी कंट्रोल्स प्रॉपर नहीं है आपके, क्यों नहीं है प्रॉपर आईटी कंट्रोल्स, क्योंकि ये कंट्रोल्स अगर होते तो आप बैक डेट पर कोई एंट्री एंटर ना कर पाते, ऑल्टर ना कर पाते, डिलीट ना कर पाते। मीनिंग थereby अगर इस वाले रूल 3-2 को कंपनी फॉलो नहीं कर रही है, मेरा अंदाजा है काफी सारी कंपनी ऐसी मिलेंगी जो रूल 3-2 को फॉलो नहीं कर रही होंगी, उस केस के अंदर क्या हो जाएगा, उस केस के अंदर ऑडिटर्स को सेक्शन 143(3)(3)(b) एंड एच एज वेल एज सेक्शन 143(3)(3)
K33I की रिपोर्टिंग के बारे में ऑडिट रिपोर्ट में सोचना होगा। और ये जो बात मैंने की है बड़ी आम बात है, काफी सारे क्लाइंट्स जो सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं दे मे नॉट बी इवन लाइसेंस सॉफ्टवेयर्स, तो बैकडेट एंट्री करना तो और आसान हो जाता है। तो आइडियली द सिचुएशन इज वी शुड पास रेक्टिफिकेशन एंट्री, लेकिन रेक्टिफिकेशन एंट्री की बजाय हम कर क्या रहे हैं, एंट्री को अगर डिलीट कर देते हैं, ऑल्टर कर देते हैं बैकडेट में जाके, तो वो चीजें गलत हैं, रूल 3.2 के खिलाफ हैं, और उसकी जो रिपोर्टिंग है वो ऑडिट रिपोर्ट में आपको करनी होगी। कारों को लेकर, कोविड को लेकर कुछ खास हैं जो सोचने वाली है। अभी हमने किसी क्लाइंट की जो ऑडिट है फाइनल की, तो मैं आप थोड़ा सा गौर फरमाइएगा और अगर कोशिश कर सके तो उसको नोट करते चलिएगा। क्लाइंट की ऑडिट रिपोर्ट जो फाइनल करी उसमें जो जो मेरे एक्सपीरियंसेस रहे मैं आपको शेयर करता हूँ। मैं पहले इसका एक इंडेक्स बना देता हूँ, फिर इसको डिस्कस करते हैं। पहला इंडेक्स ये है कि कोविड की बात कारों में कहाँ कहाँ पर की जा सकती है, एक बात। दूसरी बात हम करेंगे एक क्वेश्चनेयर देखेंगे, हालांकि जब मैं क्वेश्चनेयर दिखाऊंगा आपको वो इन डेज के हिसाब से बना हुआ है, लेकिन आप उसको एस के लिए भी यूज कर सकते हो। जितने भी हम ऑडिटर्स हैं, ऑडिट रिपोर्ट को फाइनल करने से पहले अच्छा होगा कि क्लाइंट को एक कोविड इम्पैक्ट क्वेश्चनेयर भेजें और क्लाइंट से उसको हम एज रिप्रेजेंटेशन रिसीव करें। क्वेश्चनेयर जो है मैं शेयर कर लूंगा मोहित जी से, वे आपको सर्कुलेट कर देंगे, तो उस क्वेश्चनेयर का हर एक क्वेश्चन देखेंगे एक बार कि कौन कौन से क्वेश्चन हमें डालने क्वेश्चनेयर में। और तीसरा हम देखेंगे कि कोविड को लेकर नोट्स टू काउंट्स के अंदर क्या एडिशनल पॉइंट्स हमें इनकॉर्पोरेट करने हैं। तो शुरुआत करते हैं पहले कारों से। तो के अंदर आता है पैरा 3.1 एंड 2 डील्स अबाउट रिपोर्टिंग फॉर फिजिकल वेरिफिकेशन ऑफ फिक्स्ड असेट्स एंड इन्वेंटरीज एट रीजनेबल इंटरवल्स। तो जब आप कार इसकी रिपोर्टिंग करेंगे तो यू हैव टू कंसिडर द इम्पैक्ट ऑफ लॉकडाउन रिस्ट्रिक्शंस, क्योंकि लॉकडाउन होने की वजह से फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं हो पाया होगा। अब मेरा जो क्वेश्चन है, मैं क्वेश्चन जरा स्क्रीन पर लिखता हूँ, आप बताइएगा। क्वेश्चन मेरा ये है, मान लीजिए कंपनी है RST लिमिटेड, लॉकडाउन रिस्ट्रिक्शंस वर देयर ड्यू टू विच इन्वेंट्रीज एंड assets were not मिस्टर दो हिस्से मान लेता हूं, were not physically verified by the company or physically verified by local staff of the company. Question, how to report the same in Karo and mail says of the audit report. इस बारे में आपका ओपिनियन है? सर, एक सिचुएशन और कवर कर लीजिए कि लोकल किसी मतलब उस लोकेशन पे जो दूसरा चार्टर्ड अकाउंटेंट अवेलेबल था उससे भी उससे करवाया मतलब। ओके, फिजिकली वेरीफाइड बाय लोकल CA एंगेज्ड बाय द कंपनी। एक और कर लेते हैं यहाँ पर, एंगेज्ड बाय द ऑडिटर हिमसेल्फ। आपके सामने ये चार केसेस हैं, अब आप बताइएगा कि कारों में और मेन केस ऑफ द ऑडिट रिपोर्ट में इनको कैसे कवर किया जाएगा। एनी एनी व्यू फ्रॉम एनी ऑफ देखिएगा, उसको समझते हैं जरा। पहले हम बात करते हैं कारों की। कारों की अगर हम बात करें तो कारों की रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट्स में क्या बात लिखी है, इट इज नॉट रिक्वायरिंग यू टू रिपोर्ट वेदर फिजिकल वेरिफिकेशन वाज कैरिड और नॉट ऑन बैलेंस शीट डेट। कारों के अंदर ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है जो ये कहती है कि आप ये बताएं कि फिजिकल वेरिफिकेशन बैलेंस शीट डेट पर हुआ था कि नहीं हुआ। रिक्वायरमेंट क्या है केवल
जो कारों की रिक्वायरमेंट है वो रिक्वायरमेंट क्या है, वेदर फिजिकल वेरिफिकेशन वॉज मेड एट रीजनेबल इंटरवल्स और नॉट। तो अगर बैलेंस शीट में वेरिफिकेशन नहीं हुआ लेकिन उससे पहले आपने कभी फिजिकल वेरिफिकेशन करवाया था, क्वार्टरली करवाया होगा, हाफली करवाया होगा, उस केस के अंदर कारों की रिक्वायरमेंट से यहाँ पर कंप्लाई हो जाती है कि फिजिकल वेरिफिकेशन प्रोसेस वाज कैरीड आउट एट रीजनेबल इंटरवल्स। अगर रीजनेबल इंटरवल्स पर नहीं हुआ था फिर तो आपको कारों में रिपोर्ट करना पड़ेगा। मान लीजिए इसी के अंदर क्या हुआ, हाइपोथेटिकली से इफ रीजनेबल इंटरवल इज एंड ऑफ क्वार्टर, हर क्वार्टर की जो आखिरी तारीख होती है वो आपको रीजनेबल इंटरवल है, इसका मतलब ये हुआ कि एक यानी कि जो वेरिफिकेशन है वो 30 जून को, 30 सितंबर को एंड 31 दिसंबर को तो हो ही गया था अगर हम लेके चले। इसका मतलब है यहाँ तक तो फिजिकल वेरिफिकेशन रीजनेबल इंटरेस्ट में हो रहा था, लेकिन हुआ क्या, बट ऑन 31 मार्च नॉट डन। तो सवाल ये उठता है कि अगर पूरे साल में हर क्वार्टर की आखिरी तारीख पर आपको फिजिकल वेरिफिकेशन करना है, 3 क्वार्टर्स का फिजिकल वेरिफिकेशन कर लिया और 31 मार्च को आप फिजिकल वेरिफिकेशन नहीं कर पाए, तो क्या हम ये कहेंगे कि फिजिकल वेरिफिकेशन वाज नॉट मेड एट रीजनेबल इंटरवल्स? आंसर कुड बी यस, आंसर कुड बी नो। माय पर्सनल व्यू इज अगर हम मान के चले कि रीजनेबल इंटरवल का आंसर नो आता है कि एक क्वार्टर पे आपने नहीं किया तो वो नो कहना जाती होगी। वी फर्स्ट हैव टू सी वेदर द इंटरनल कंट्रोल प्रोसेस इज सो वीक दैट इफ फिजिकल वेरिफिकेशन इज नॉट मेड ऑन 31st मार्च ड्यू टू लॉकडाउन देन इट इज somehow judicial to the company. If the answer is no, then we can reasonably say कि lockdown की वजह से अगर एक quarter में हमने physical verification नहीं किया तो ये नहीं कह सकते कि पूरे साल का physical verification process reasonable interval पर हुआ था कि नहीं हुआ था। तो कारों के अंदर तो चीजें बिल्कुल clear हैं, साफ हैं कि reasonable interval हुआ था या नहीं हुआ था, बड़ा subjective है। In most of the cases तो lockdown जो शुरू हुआ वो मार्च में जाके शुरू हुआ, उससे पहले physical verification कभी ना कभी तो हुआ ही होगा, और ये मानते हुए कि कंपनी इन्वेंट्री के रिकॉर्ड प्रॉपर रखती है, जीएसटी की रिटर्न टाइम से फाइल कर रही है, उस केस में मेरा अपना व्यू है कि फिजिकल वेरिफिकेशन शैल बी डीम्ड दैट इट इज बीइंग कैरीड आउट एट रीजनेबल इंटरवल्स। बट अब अगला जो मसला आता है वो आता है फेस ऑफ द ऑडिट रिपोर्ट। व्हाट अबाउट फेस ऑफ द ऑडिट रिपोर्ट? फेस ऑफ द ऑडिट रिपोर्ट के लिए हमारे पास ये 4 चीजें थी, मैं इनको एक बार यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। तो फेस ऑफ द ऑडिट रिपोर्ट में 4 चीजें हैं, नॉट फिजिकली वेरीफाइड बाय द कंपनी एट ऑल। तो अगर तो ये मटेरियल है तो रिपोर्ट फॉर रिपोर्ट क्वालिफिकेशन प्लस आईसीओएफआर दैट इज इंटरनल कंट्रोल्स फॉर फाइनेंशियल रिपोर्टिंग इफ एप्लीकेबल। फिजिकली वेरीफाइड बाय लोकल स्टाफ ऑफ द, अगर लोकल स्टाफ से वेरिफिकेशन करवाया जा चुका है, इन दैट वेरी केस एसए 501 कहता है दैट फिजिकल वेरिफिकेशन इज प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ मैनेजमेंट। सो यू हैव टू चेक how far local staff would be relied upon, यानी कि यहाँ पर भी कहीं ना कहीं से बात आ जाती है, वो आ जाती है take proper MRL confirmations। अब ये confirmations जो है, MRL तो मैनेजमेंट कुछ भी लिख के दे सकता है, confirmations जो है वो हमारे लिए कुछ advantages हो सकता है। ये confirmations किसकी हो सकती हैं? These confirmations, these confirmations could be of CA engaged by the company,
इसके लिए हमारे पास एस ए आ जाता है, एस ए 600 एंड सिमिलरली अगर फिजिकल वेरिफिकेशन मेरे से ये नहीं किया जो मैंने रखा था कंफर्मेशन दे सकता है, यानी कि उनसे कंफर्मेशन लेकर हमारा ये तो एक रीजनेबल एश्योरेंस आ जाता है कि फिजिकल वेरिफिकेशन ठीक से हुआ है कि नहीं हुआ। अब सवाल आता है कि इसको रिपोर्ट कैसे करें, रिपोर्ट करने के लिए हम एक क्लिप और बना लेते हैं, रिपोर्ट कैसे करें तो रिपोर्ट को हमारे पास एक एसे आता है एसे 706, इसमें बात होती है अदर मैटर पैराग्राफ की। अदर मैटर पैराग्राफ के अंदर आप क्या रिपोर्ट कर सकते हैं, आप इसमें कुछ ऑप्शंस बना लेते हैं। पहला केस क्या हो सकता है, दी फिजिकल वेरिफिकेशन वाज डन बाय लोकल स्टाफ, लोकल सीए, माई सीए। ये लैंग्वेज में थोड़ा सा ले मैन वर्ड्स में लिख रहा हूँ, एग्जैक्ट ट्रांसलेशन लिख रहा हूँ। एग्जैक्ट लैंग्वेज के लिए आप ऐसे 706 देखेंगे तो यहाँ से मिल जाएगी। तो अदर मैटर पैराग्राफ के अंदर आपको लिखना होगा, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी बतानी होगी दैट फिजिकल वेरिफिकेशन ऑफ स्टॉक एज ऑन 31 मार्च 2020 वाज कैरिड आउट बाय लोकल स्टाफ, लोकल सीए और सीए एंगेज्ड बाय मी एंड आवर ओपिनियन इज नॉट मॉडिफाइड ऑन दिस मैटर। दूसरा आप क्या कर सकते हैं, अगर फिजिकल वेरिफिकेशन बिल्कुल ही नहीं हुई थी, द फिजिकल वेरिफिकेशन वाज नो कैरिड एट ऑल ड्यू लॉकडाउन। और ये हम लिखते हैं एट ऑल, ये हमारे लिए सोचने वाली चीज है, अगर तो ये मटेरियल है तो फिर मेरा अदर मैटर पर आपको नहीं जा सकता क्योंकि तो फिर मुझे क्वालिफिकेशन के बारे में सोचना पड़ सकता है। लेकिन अगर इन मटेरियल है, मान लीजिए केवल मार्च के महीने की स्टॉक की बात है या लास्ट क्वार्टर के स्टॉक की बात है, तो अदर मैटर पैराग्राफ के अंदर आप हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी को बता सकते हैं कि फिजिकल वेरिफिकेशन ड्यू टू लॉकडाउन नहीं हुआ था एंड दिस एंट्री इज नॉट फॉर्मिंग अ मटेरियल पार्ट ऑफ परचेजेस मेड फ्रॉम से 20th मार्च टू 31st मार्च एंड कंपनी कोई फर्दर फॉर दैट द कंपनी हैज एडिक्वेट कट ऑफ प्रोसीजर्स, तो इससे भी हमारा काम हो जाएगा। तो मैं आपको यहां पर अगर एक बार फिर से कैप्चर कराऊं सारी चीजें, एक बार देखिएगा वापस से। क्वेश्चन हमने ये बनाया था कि कंपनी है आरएसटी लिमिटेड, लॉकडाउन रिस्ट्रिक्शन है, तो इन्वेंट्री और फिक्स्ड के बारे में हम चार ऑप्शंस लेंगे कि इन्वेंट्रीज एंड फिक्स्ड एसेट्स दे वर नॉट फिजिकली वेरीफाइड बाय द कंपनी, दे वर फिजिकली वेरीफाइड बट बाय द लोकल स्टाफ ऑफ द कंपनी और बाय द लोकल सीए एंगेज्ड बाय द कंपनी और बाय द लोकल सीए एंगेज्ड बाय द ओनर हिमसेल्फ। तो कैसे रिपोर्ट करें इसको, अगर उसकी रिपोर्टिंग की बात की जाए तो कारों में पहले देखते हैं, कारों के अंदर तो रिपोर्टिंग क्या करनी है हमें कि जो फिजिकल वेरिफिकेशन प्रोसीजर्स हैं वो रीजनेबल इंटरवल्स पर हुए हैं कि नहीं हुए। तो रीजनेबल इंटरवल्स हमें केस टू केस पर देखना होगा। मेरे एग्जाम्पल में क्वार्टर एंड डेट जो थी रीजनेबल इंटरवल्स में शामिल की जाती थी, तो 30 जून, 30 सितंबर और 31 दिसंबर को तो फिजिकल वेरिफिकेशन हो नहीं हो पाया। उस केस के अंदर अगर कंपनी के जो इंटरनल कंट्रोल सिस्टम्स हैं वो अच्छे हैं तो भी हमें कमेंट कर सकते हैं कि यस फिजिकल वेरिफिकेशंस आर रीजनेबल इनफ एंड देवर कैरिड आउट एट रीजनेबल इंटरवल। अगर हम बात करें फेस ऑफ द ऑडिट रिपोर्ट की और ये कहें कि फिजिकल वेरिफिकेशन बिल्कुल ही नहीं हुआ था, फिर तो बात खत्म हो गई, फिर तो वगैरह के बारे में सोचना ही पड़ेगा और साथ में रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी इंटरनल कंट्रोल्स के बारे में कि वो एग्जिस्टिंग है कि नहीं है, एफिशिएंट है कि नहीं है। लेकिन जैसा मैंने पहले भी कहा कि एक आईसीओएफआर की रिपोर्टिंग जब भी होती है जब ये आपकी कंपनी पर सेक्शन नंबर 143(3)(i) एप्लीकेबल होता है। दूसरे केस के अंदर अगर फिजिकल वेरिफिकेशन लोकल स्टाफ ने किया तो एक्ट 501 कहता है कि भाई फिजिकल वेरिफिकेशन करना तो मैनेजमेंट की प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो
हमें तो केवल रीजनेबली चेक करना है कि मैनेजमेंट ने उस चीज को कंप्लाई किया प्रॉपरली या नहीं किया। तो उसके लिए हम MRL ले सकते हैं, यानी कि मैनेजमेंट रिकमेंडेशन लेटर ले सकते हैं और कंफर्मेशन ले सकते हैं। अभी कंफर्मेशन किसकी होगी? बिसाइड्स अदर थिंग्स, दिस कंफर्मेशन बी टेकन इवन बाय स्टैचुटरी ऑडिटर्स हु लोकल सी एंगेज बाय द कंपनी और लोकल सी एंगेज बाय द ऑडिटर हिमसेल्फ। अगर आप उसकी द्वारा दी गई कंफर्मेशन पे रिलाय करना चाहते हैं तो SA 600 आपको इस बात की इजाजत देता है कि भाई वो भी CA है, इंडिपेंडेंट पार्टी है और इंडिपेंडेंट प्रोफेशनल होने की वजह से आप उसके ऊपर रीजनेबली रिलाय कर सकते हो। ये तो होता है मेरा प्रोसीजर। अब रिपोर्टिंग कैसे करनी है? रिपोर्टिंग के लिए SA 706 की हम गाइडेंस ले सकते हैं कि इस तरह की रिपोर्टिंग आप अदर मैटर पैराग्राफ में कर सकते हैं। अदर मैटर पैराग्राफ के अंदर आप क्या कहेंगे कि भाई फिजिकल वेरिफिकेशन मैंने नहीं किया था, किसी और ने किया था। तो जो काम मैंने नहीं किया, किसी और ने किया, वो इमटीरियल है ओवरऑल और उसके लिए मैं अपनी रिपोर्ट में कोई मॉडिफिकेशन नहीं डाल रहा हूँ। तो मुझे लगता है जो ये वाला पॉइंट हमने डिस्कस किया है, आप सबको क्लियर है। यहाँ से आगे बढ़ते क्लियर है तो मैं आपके सामने एक क्वेश्चनेयर दिखा रहा हूँ, आप जरा वो क्वेश्चनेयर देखिएगा। एक बार मुझे कंफर्म कर दीजिए कि आपको एक MS Word फाइल नजर आ रही है ठीक से, क्योंकि तो मैं अपनी स्क्रीन नहीं देख सकता कि कैसे नजर आती है ऑडियंस को। एक बार मुझे कंफर्म कर दीजिए नहीं सर, आप अभी तक देखिए। तो स्क्रीन नहीं दिख रही सर। ओके, एक मिनट रुकिएगा। आई थिंक चेंज करना पड़ेगा पावर पॉइंट से वर्ड को। हाँ जी चलिए सर, ठीक आगे है। आगे सर, आगे। ओके ओके, ये जो क्वेश्चन है मैं आपको मोहित जी भेज दूंगा, आप सर्कुलेट कर दीजिएगा सभी को। एक बार देखते हैं ठीक क्वेश्चन कैसा जाएगा। देखिए सर, क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बनाने के लिए जितने भी स्टैंडर्ड्स CA/CD ने इशू किए हैं ऑलमोस्ट सभी स्टैंडर्ड्स को मैंने कंप्लाई करने की कोशिश की है। यहाँ पे देखिएगा क्या क्या करना है। जो क्वेश्चन बनेगा उसके बाद आप इसको मैं लेटर हेड पे ही बनाए तो अच्छा रहेगा। शुरुआत में नेम ऑफ द क्लाइंट, जो भी क्लाइंट का नाम है वो यहाँ पर आ जाएगा। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया जो क्वेश्चन है इन डेज के कॉन्टेक्स्ट में बना रखा है मैंने, आप इसको सुटेबली अमेंड कर लीजिएगा AS के लिए क्योंकि चीजें ऑलमोस्ट सेम सी ही है। सो क्वेश्चन ईयर ऑन COVID-19 इफेक्ट्स ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स फॉर द ईयर 1920, AS का हेडिंग बन गया। सीरियल नंबर, इंक्वायरी विद द मैनेजमेंट, रिस्पॉन्स। तो ये क्वेश्चन आप भेजेंगे मैनेजमेंट को और यहाँ पर इस वाले तीसरे कॉलम में मैनेजमेंट अपना रिप्लाई आपको सबमिट करेगी। ये क्वेश्चन एयर है, ये मोटा मोटी क्वेश्चन एयर जो इंस्टीट्यूट ने गाइडेंस इशू किया था कोविड को लेकर उसके हिसाब से बनाया गया। तो पहला जो इंक्वायरी है वो होगा गोइंग कंसर्न के बारे में। तो इन डेज वन प्रेजेंटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स गोइंग कंसर्न असेसमेंट, आप अपने केस में अगर AS लगता है तो यहाँ पर कर दीजिएगा AS 1 डिस्क्लोजर ऑफ अकाउंटिंग पॉलिसीज गोइंग कंसर्न असेसमेंट। अब देखिए सवाल क्या पूछना है मैनेजमेंट से जिसका जवाब मैनेजमेंट आपको प्रोवाइड करेगी। सवाल होगा अगर द मैनेजमेंट हैज असेस्ड द इम्पैक्ट ऑफ COVID-19 ऑन इट्स एबिलिटी टू कंटिन्यू एज गोइंग कंसर्न। तो ये मैं खास बात दिलाना चाहूंगा ध्यान आपको, इसके लिए रेलेवेंट स्टैंडर्ड आता है SA 570। SA 570 कहता है कि ऑडिटर्स नीड टू सीडो एंड एनालाइज मैनेजमेंट्स रिस्पॉन्सेस अबाउट गोइंग कंसर्न। मैनेजमेंट को क्यों लगता है कि गोइंग कंसर्न एजम्पशन अप्रोप्रिएट है, इस बारे में मैनेजमेंट से आपको बातचीत करनी है। तो ये SA 570 आपने नोट करना चाहें तो कर लीजिएगा, मैं फाइल सेव नहीं कर रहा हूँ। तो अगला सवाल देखिएगा, अगला सवाल पूछना है आपको मैनेजमेंट से। व्हाइल मेकिंग द असेसमेंट, जो मैंने यहाँ पर रेफर किया है, व्हाइल मेकिंग द असेसमेंट अगर मैनेजमेंट हैड टेकन इनटू कंसीडरेशन द एग्जिस्टिंग एंड एंटीसिपेटेड इफेक्ट्स ऑफ आउटब्रेक ऑफ COVID-19 लाइक इम्पैक्ट ऑन प्रॉफिटेबिलिटी और लिक्विडिटी एक्सेट्रा। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है SA 570 का रेफरेंस भी आएगा, ये बात करता है गोइंग कंसर्न की। अभी ऐसे देखेंगे ना डाउनलोड करके तो लास्ट में जो चेकलिस्ट पॉइंट्स हैं वो ही मिल जाएंगे आपको। SA 560 देखना है आपको अबाउट सब्सिक्वेंट इवेंट्स।
ये ऐसे आपने नोट कर लीजिए ताकि जो रिपोर्टिंग लैंग्वेज है अगर जरूरत पड़े तो रिपोर्टिंग लैंग्वेज भी आप इस स्टैंडर्ड से कैप्चर कर सकते हैं। प्लस आपको क्या देखना है इसके अंदर, AS1, IND AS1, IND AS1 देखना है। और क्या देखना है आपको, AS4 या अगर IND AS लगता है तो IND AS 10, इवेंट्स अक्रिंग आफ्टर बैलेंस शीट डेट। तो ये वाले स्टैंडर्ड्स से आपको रेफरेंस लेते हुए इस क्वेश्चन का जवाब असेस करना है। तीसरा क्वेश्चन क्या पूछना है क्वेश्चन को लेकर, इफ इन केस देयर इज मटेरियल अनसर्टेनिटी रिगार्डिंग द यूज ऑफ गोइंग कंसर्न अजम्पशन whether management has proper plan to deal with these events or conditions, whether the management has disclosed such fact clearly in the financial statements. अब देखिए इसके लिए भी क्या रेफर करना है, SA 570 going concern। इसके अंदर आपको क्या सर्च करना है, अब इसमें मैंने पॉइंट लिखा हुआ है whether management has proper plan to deal with these events or conditions, इसको हम बोलते हैं mitigating plan और मिटिगेटिंग फैक्टर्स। तो इसको देखना है आपने, SA 570 फिर क्या कहता है, SA 570 रेड विद SA 700705 एंड SA 701। 701 की बात हम सेपरेटली कर लेंगे अभी। ये क्या बात करता है, रिपोर्टिंग मटेरियल अनसर्टेनिटी विद रिस्पेक्ट टू Going concern। तो इसकी रिपोर्टिंग लैंग्वेज में यहाँ पर टच नहीं कर रहा हूँ, रिपोर्टिंग लैंग्वेज रेडीमेड अवेलेबल है स्टैंडर्ड्स के अंदर ही। तो जो भी लैंग्वेज आपके क्लाइंट के लिए सुटेबल हो आप उस लैंग्वेज को सुटेबली अडेप्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये तीन क्वेश्चन गोइंग कंसर्न के हैं जो कंप्लीट हो जाते हैं। अब आते हैं इन्वेंट्रीज, इन्वेंट्रीज की बात देख लेते हैं। वेदर ड्यू टू COVID-19 देयर वाज एनी डिक्लाइन इन सेलिंग प्राइसेस, इफ यस वेदर द इन्वेंट्रीज बोथ फिनिश्ड and in progress had been written down to its NRV if the cost inventory exceeds NRV। इसे क्या करना है आपको, एक तो देखना है SA 500 and SA 501 audit evidence with respect to physical stock and cutoff procedures। दूसरा क्या देखना है, देखिए इन्वेंटरी की हम बात करते हैं तो वैल्यूएशन की बात होती है, वैल्यूएशन के लिए हमारे पास दो फीचर्स हैं, कॉस्ट और एनआरवी। और जब भी एनआरवी की बात होती है तो एनआरवी में एस्टीमेट लागू होता है, बिकॉज नेट रियलाइजेबल वैल्यू इज ऑलवेज एस्टीमेटेड। क्योंकि एस्टीमेट की बात कर रहे हैं तो हमारे पास लागू हो जाएगा SA 540 जो बात करता है ऑडिट ऑफ अकाउंटिंग एस्टीमेट्स की। तो अकाउंटिंग एस्टीमेट्स को चेक कैसे करना है, इसके लिए आप चेकलिस्ट यहाँ से ले सकते हैं। मोर इम्पोर्टेंटली अगर हम रिपोर्टिंग की बात करें तो रिपोर्टिंग के लिए कुछ तो मैंने बात अभी कारोबार में की थी, रिपोर्टिंग के लिए आपको रेफर करना है SA 700, SA 705, SA 706। जो मैंने एग्जाम्पल लिया था वो SA 706 का लिया था, अदर मैटर पर आपका एंड SA 701। वाई SA 701, estimating NRV during COVID could be key audit matter। अब मैं फिर से करूंगा एम्फसाइज, कहीं अगर हो सके तो आप इनको नोट करते चलिए, मैं फाइल सेव कर भी लेता हूँ, सेव करके भेज दूंगा आपको। दूसरा देखिएगा पॉइंट नंबर 5 यानी क्वेश्चन 5, एज पर इंड एएस 2, और अगर हम बात करें एएस की तो ये हो जाएगा आपका AS2, allocation of fixed overheads could be done on the basis of higher of actual or normal production. In case actual production during the year is less than normal production, whether fixed overhead has been allocated to the inventory based on normal production capacity. अब यहाँ पर क्या करना है आपको, जो भी response आएगा management का इसको assess करने के लिए आप देखेंगे AS2, IND AS2, SA 580, MRP on actual production and
नॉर्मल कनेक्शन अगर कंपनी का पोस्ट ऑडिट हो तो पोस्ट ऑडिट फाइंडिंग्स साथ में जो कंपनी कॉस्ट शीट्स हैं अगर बनती हैं तो वो भी आपको एज ऑडिट एविडेंस लेनी होगी। और ये मैंने आपको बता ही दिया था जब हम डिस्कस कर रहे थे पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन से, ये जो एबनॉर्मल कॉस्ट इंकर हुई है इन्वेंट्रीज को प्रिजर्व करने की, हैंडल करने की वाया गुड आप उस कॉस्ट में शामिल नहीं करेंगे। फिर आता है आपका छठा क्वेश्चन इन्वेंट्री को लेकर, whether entity has separately disclosed expense of write down inventories to NRV in financial statements, इसके लिए हमारे पास जो assessment करना है आपको करना है as per AS4 और Ind AS 8 and 10 regarding exceptional items, sorry Ind AS 1, 8 and 10। तो अगर आप शेड्यूल 3 देखेंगे तो शेड्यूल 3 के अंदर डिस्क्लोजर होता है हमारा एक्सेप्शनल आइटम्स का, उसके अंदर जो राइट डाउन ऑफ इन्वेंटरीज है वो जो राइट डाउन ऑफ इन्वेंटरीज है दैट कुड बी टेकन केयर ऑफ इन दैट वे। फिर आता है हमारे पास NDAS 10 इवेंट्स अकरिंग आफ्टर बैलेंस शीट डेट, अगर आप AS की बात करें तो उसमें जो AS हो जाता है दैट इज AS 4। इसके लिए क्वेश्चन नंबर 7 बना रखा है, क्वेश्चन इज whether disclosure of significant recognition and measurement uncertainties created by outbreak of COVID-19 in measuring various assets and liabilities has been made by management in the financial statements। सो ये जो गाइडेंस आया था ICAI का उसके अंदर रिकमेंड किया गया था, इसके लिए आपको क्या करना है AS 10 तो रेफर करना ही है या AS 4 रेफर करना ही है, आप रेफर करेंगे SA 560 अबाउट सबसीक्वेंट इवेंट्स, चेकलिस्ट आपके पास मिल जाएगी। 8वां क्वेश्चन, वेदर द मैनेजमेंट हैज डिस्क्लोज्ड द मैनर इन विच दे हैव डेल्ट विद द इंपैक्ट ऑफ COVID-19 ऑन मेजरिंग various assets and liabilities, so ye bhi recommendation institute ka isko bhi check karne ke liye you have to refer nothing but SA 560, checklist aapko wahan se mil jayegi। fir hum baat karte hain revenue ki, to hamare paas aata hai AS 9 ya Ind AS 115, maine ek baat to kar li thi aapse, ek aur add kar dete hain yahan par AS 7, AS 9 aur Ind AS 115। to maine ek baat kar li thi aapse revenue ko lekar jo humne baat ki thi percentage of completion method ki। अब इसमें जो क्वेश्चन है उसको जरा देखते हैं, whether there was any instance in which revenue recognition has been postponed due to the effect of COVID-19, if yes whether proper disclosure regarding the same has been made in financial statements or not। तो हमारे स्टैंडर्ड्स हैं वो क्या कहते हैं, रेवेन्यू रिकॉग्नाइज्ड अर्लियर शैल नॉट बी रिवर्स्ड if any contingency arise later on। अगर करना क्या होता है हमें, provision for doubtful debts may be provided, इसको इन डेज से बोलते हैं ECL, expected credit loss। एक तो ये चीज हमें ध्यान रखनी है, दूसरी चीज ध्यान रखने वाली है वो ये है कि रेवेन्यू रिकॉग्निशन शुड बी पोस्टपोन इफ देयर इज नो रीजनेबल सर्टेनिटी एज टू अल्टीमेट कलेक्शन। तो जो यहाँ पर बात कर रहे हैं कि पोस्टपोन हुआ कोविड की वजह से, इसको भी आपने असेस करना है। और इसलिए जो हमारे पास स्टैंडर्ड आता है वो आता है SA 500 SA 505, बात करता है एक्सटर्नल कंफर्मेशन की, और SA 50 यानी कि मैनेजमेंट रिप्रेजेंटेशन मेथड।
फिर हमारे पास आता है इंडिया 16 प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, एएसएमएस के लिए भी हमारे पास है AS10 रिवाइज्ड, टाइटल उसका भी यही प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट। इसके लिए हमें क्या क्वेश्चन पूछना है मैनेजमेंट से, वेदर एक्सपेक्टेड यूजफुल लाइफ, रेजिड्यूअल लाइफ एंड रेजिडुअल वैल्यू हैज बीन रिव्यूड, इफ इट डिफर्स फ्रॉम वेरियस एस्टिमेट, वेदर सच चेंज हैज बीन अकाउंटेड एज चेंज इन एस्टिमेट। अब ये बात क्यों लिखी गई है, AS10 हो या इंड AS16 हो, वहां लिखा गया है यूजफुल लाइफ, डेप्रिसिएशन मेथड शुड बी रिव्यूड एटलीस्ट एंड, तो आपको एनुअल तो करना ही है। अब एनुअल रिव्यू अगर हम 31 मार्च में करेंगे तो कोविड का सिचुएशन चल रहा था, तो इसी वजह से हम इनसे इस बारे में रिप्रेजेंटेशन लेंगे कि क्या आपने रेजिडुअल लाइफ, सॉरी क्या आपने यूजफुल लाइफ, रेजिडुअल लाइफ वैल्यू रिव्यू किया है कि नहीं किया है, एंड डिपेंडिंग अपॉन दैट हम इसकी अकाउंटिंग में कंसिडर करेंगे। अकाउंटिंग कंसिडर कैसे होगी, एज पर AS10 या AS16 स्टैंडर्ड फॉर्म से अप्लीकेबल है, SA580 MRL मैनेजमेंट रिप्रेजेंटेशन देगी कि उन्होंने रिव्यू किया है कि नहीं किया, और उसके अलावा क्या आ जाएगा आपके पास SA560 सब्सिक्वेंट इवेंट्स, हो सकता है सब्सिक्वेंट इवेंट्स के चलते यूजफुल लाइफ पर फर्क पड़ा हो, तो वो दोनों चीजें ध्यान में रखते हुए आपको इस क्वेश्चन का आंसर असेस करना है जो भी मैनेजमेंट आपको रिप्लाई करती है। आता है गवर्नमेंट ग्रांट, इसके अंदर हमारे पास AS12 आता है या AS20 आ जाता है, तो इसमें लिखा गया है क्वेश्चन जो पूछा जाएगा उनसे, whether any compensation has been received by the entity as lesser for providing concession to the lessee which fulfills the definition of government grants, if yes whether the same has been dealt with accordingly। so किराया आपने अपने किराएदार से रिकवर नहीं किया कि गवर्नमेंट ने रिइंबर्स कर दिया था, तो गवर्नमेंट ग्रांट की अकाउंटिंग प्रॉपर हुई है कि नहीं हुई है उसके बारे में बातचीत करनी है। तो इसके लिए सबसे पहले तो लगेगा आपका SA नंबर 580, यानी कि आप MRL लेंगे कि गवर्नमेंट ग्रांट रिसीव हुई है कि नहीं हुई है। उसके बाद आप AS12 या इंड AS20 के हिसाब से अकाउंटिंग चेक कर लेंगे, अकाउंटिंग ठीक से हुई है कि नहीं हुई। उसके बाद इंड AS109 इंड AS113 कॉरेस्पॉन्डिंग स्टैंडर्ड्स हमारे पास अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के रजीम में नहीं है। इंड AS109 और इंड AS113 जो बात करता है, वो बात करता है फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स और इन्वेस्टमेंट्स एंड फेयर वैल्यू मेजरमेंट। इसमें क्या बात पूछनी है क्लाइंट से, वेदर ड्यू टू आउटब्रेक ऑफ कोविड-19 fair value of investments has been decreased below the cost of investment, if yes whether adequate provision for decline in the value of investment has been made if decline is not temporary। इस वाले क्वेश्चन के लिए हमारे पास AS में एक छोटा सा रेफरेंस जरूर आ जाता है, AS 13 decline in value of investments, तो आपको इसके बारे में असेसमेंट करना होगा कि वो टेम्परेरी है और नहीं है। फॉर हाउ मैनेजमेंट कंसीडर्ड द इंपैक्ट ऑफ कोविड-19 ऑन वेरियस अजम्पशंस इंक्लूडिंग डिस्काउंट रेट्स, क्रेडिट स्प्रेड, काउंटर पार्टी क्रेडिटर्स एक्सेट्रा। सो जो ये वाला क्वेश्चन है ये तो केवल इंडिया के लिए रिलेवेंट है क्योंकि डिस्काउंटिंग जो ट्रेड रिसीवेबल्स इन्वेस्टमेंट्स की है वो इंडिया में ही होती है, AS में नहीं। अगर हम बात करें स्टैंडर्ड्स की तो इस वाले क्वेश्चन के लिए स्टैंडर्ड्स हम लगेंगे SA 540, दैट इज ऑडिट ऑफ अकाउंटिंग एस्टिमेट्स। फिर हमारे पास बोरिंग कॉस्ट आ जाता है, बोरिंग कॉस्ट इंड AS 23 है, और इसके लिए जो AS है वो AS आ जाता है आपका AS 16। सो क्वेश्चन पूछना है वेदर कैपिटलाइजेशन ऑफ बोरिंग कॉस्ट सस्पेंडेड व्हेन द डेवलपमेंट ऑफ एसेट इज सस्पेंडेड ड्यू टू कोविड। तो जब डेवलपमेंट ऑफ एसेट सस्पेंड हो जाता है तो कैपिटलाइजेशन रोक दिया जाता है, सो बोरिंग कॉस्ट आर नॉट कैपिटलाइज then active development of asset is suspended। तो ये वाली बात है, लिखिए स्टैंडर्ड में सस्पेंशन हुआ है कि नहीं हुआ, इसके लिए हमें लेना पड़ेगा मैनेजमेंट रिप्रेजेंटेशन लेटर एंड अकॉर्डिंगली जो आपकी रिपोर्ट बनेगी जो मैनेजमेंट रिप्लाई करेगा उसको ध्यान में रखते हुए बन जाएगी। ये चेक करते हुए कैपिटलाइजेशन करना था या नहीं करना था, कैपिटलाइजेशन हुआ है कि नहीं हुआ है। लीजिज, लीजिज के लिए हमारे पास AS 19 है, AS 16 है, यहाँ पर हमें क्या पूछना है, whether there is any change in terms of these arrangements or any concession by the lessor, if yes whether they are treated in accordance with standard।
किराए में छूट दे दी गई है या नया लीज एग्रीमेंट बना दिया गया है, या किराया बिल्कुल पे नहीं किया गया है, या फोर्स मेजोर प्रिंसिपल्स को इन्वोक करके लीज कॉन्ट्रैक्ट्स के अंदर जो किराया पे करना था किराया रोक दिया गया है, उसकी अकाउंटिंग प्रॉपरली हुई है कि नहीं हुई है वो हमें चेक करना है, और उसके हिसाब से हमें डिस्क्लोजर्स करने हैं AS 19 के या IND-116 के। ऑडिट करने के लिए जो स्टैंडर्ड्स आप यहाँ यूज कर सकते हैं वो SA-500, ऑडिट एविडेंस के लिए SA-580, मैनेजमेंट रिप्रेजेंटेशन लेटर के लिए SA-505, एक्सटर्नल कंफर्मेशन के लिए जहाँ पर आप लेसर से पूछेंगे कि भाई आपने जो कंसेशन दिया है कि नहीं दिया, एंड सो ऑन। द डिस्काउंट रेट्स यूज्ड टू कैलकुलेट मिनिमम लीज पेमेंट्स ऑफ न्यू लीजेस रिक्वायर एन एडजस्टमेंट्स ड्यू टू रिस्क एसोसिएटेड विद कोविड। तो डिस्काउंटिंग करते हैं MLP की मिनिमम लीज पेमेंट्स की, उस डिस्काउंट रेट में चेंज हुआ है कि नहीं हुआ ये चेक करना जरूरी है, क्योंकि डिपेंडिंग अपॉन दैट मेरा जो मिनिमम लीज पेमेंट्स का डिस्काउंटिंग वैल्यू है वो चेंज हो सकता है। अब डिस्काउंटिंग की बात हो रही है तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर आपको अकाउंटिंग एस्टिमेट का ऑडिट करना है तो लग जाएगा SA 540, और क्योंकि एस्टिमेट्स इन्वॉल्व हैं तो एस्टिमेट को एक की मैटर माना जाता है तो लग जाएगा SA 701B। फिर क्वेश्चन नंबर 16, whether the lessor has received any compensation from government for providing and concession to lessee, if yes whether the same has been treated appropriately as per Ind AS 116 and Ind AS 20। ye humne already cover kar liya hai government grantor ka, to ye pehle hi baat ho chuki hai। then is number 17, whether any lease arrangement has become onerous, if yes whether the same is treated appropriately। ab onerous kya hota hai, onerous ka matlab hota hai cost of existing the contract, is more than cost of continuing the contract। यानी कॉन्ट्रैक्ट में छोड़े बनता है ना रखते बनता है, कॉन्ट्रैक्ट में अगर आप रहते हो तो भी लॉस हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट को अगर छोड़ देते हो कहते हो कि मुझे किराए पे प्रॉपर्टी देखने छोड़ रहा हूँ तो आपको ज्यादा खर्चा करना पड़ता है, पेनल्टीज बियर करनी पड़ती है। लेसर कहता है कि जल्दी मकान खाली करोगे, जल्दी प्लॉट खाली करोगे तो आपको पेनल्टीज देनी पड़ेगी, उस केस में जो हो जाएगा कॉन्ट्रैक्ट बन जाएगा ऑनरस। अगर ऑनरस कॉन्ट्रैक्ट है तो उसकी अकाउंटिंग चेक करनी है ठीक से हुई है कि नहीं, इस अकाउंटिंग के लिए आपको चेक करना पड़ेगा AS 29, AS 19, और अगर आप इंड एएस की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे लग जाएगा IND AS 116 एंड IND AS 37। कंसोलिडेशन की बात करें तो कुछ खास चीज इसमें नहीं है, केवल ये देखना है whether there is any change in reporting dates of subsidiary, associate, JV, if yes whether the financial statements of subsidiary, associate, JV are drawn up to the reporting date। तो एग्जाम्पल के लिए अभी तो फॉरन सब्सिडरी है, फॉरन के कंट्री के अंदर जो कोविड का लॉकडाउन हुआ दिसंबर में ही हो गया था और यहाँ पर जो लॉकडाउन हुआ वो मार्च में शुरू हुआ, तो रिपोर्टिंग डेट्स का जो इम्पैक्ट आया है वो आपको कंसिडर करना है। इसके लिए जो स्टैंडर्ड लागू हो सकता है वो SA 580 लागू हो सकता है जहाँ पर आप मैनेजमेंट से इस कॉन्टेक्स्ट में रिटर्न रिप्रेजेंटेशन ले सकते हैं। फिर आता है IND AS 12, इंडिया में बात करें तो AS 22, तो बात करते हैं अकाउंट टैक्सेस एंड इनकम। अब आपको ये याद होगा कि प्रिंसिपल्स कहते हैं कि डेफर्ड टैक्स एसेट जब बनाया जाएगा, जब भविष्य में ऐसा होने की संभावना हो कि डेफर्ड टैक्स एसेट इनकम होने की वजह से, तो फ्यूचर टैक्सेबल इनकम होगी कि नहीं होगी कोविड की वजह से कहना मुश्किल हो गया है क्योंकि बिजनेस डिसरप्ट हुए हैं, तो यहाँ पर सवाल उसी कॉन्टेक्स्ट में बनाए गए हैं। वेदर देयर इज एनी इंपैक्ट ऑन फ्यूचर प्रोबेबल प्रॉफिट्स, वेदर द इंपैक्ट ऑफ सेम हैज बीन गिवन एप्रोप्रिएटली ऑन रिकवरेबिलिटी डेफर्ड टैक्स एसेट्स, तो इसके लिए हमारे पास लागू होता है SA 570 भी। 70 में आप क्या हासिल करेंगे, ऑब्टेन मैनेजमेंट्स प्लान टू कंटिन्यू एज गोइंग कंसर्न, वहां पर इन्होंने कैश फ्लो एनालिसिस बना रखा होगा, कैश फ्लो एनालिसिस से आपको ये लग जाएगा पता कि भविष्य में इनकम होगी कि नहीं होगी और डेफर्ड टैक्स का रिवर्सल होगा कि नहीं होगा। दूसरा आपको यहाँ पर जो अप्लाई करना पड़ेगा वो करना पड़ेगा SA 540 एस्टिमेट्स का ऑडिट, SA 580 मैनेजमेंट का रिप्रेजेंटेशन। तीसरा क्वेश्चन, whether management assess the probability of decrease in deferred tax liabilities due to impact of COVID-19, इसका आंसर भी सेम रहेगा। whether any additional tax differences have arisen due to COVID-19, if yes whether the same has been dealt accordingly। सो इसमें बेसिकली पॉइंट क्या है, गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट हैज गिवन
some rates, moratoriums, etc. तो टाइमिंग डिफरेंस जो है वो शायद टाइमिंग डिफरेंसेस जो है उनका पैटर्न शायद चेंज हो सकता है, उसका कंसीडर करते हुए आपको देखना है कि मैनेजमेंट का क्या रिस्पॉन्स आता है। फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की बात करें तो इंडिया में है इसके लिए AS 25, NDAs में आता है NDAs 34। यहाँ पर क्या देखना है, वेदर द इंपैक्ट ऑफ कोविड इज अ डिस्क्रीट इवेंट फॉर द पर्पस ऑफ कैलकुलेटिंग द एक्सपेक्टेड इफेक्टिव टैक्स रेट, इफ यस वेदर सेम हैज बीन डेल्ट विद अकॉर्डिंगली। मेरा अपना व्यू है कि इस पे ज्यादा इम्पैक्ट नहीं आएगा, क्योंकि हमारी गवर्नमेंट ने अभी तक कोविड के चलते टैक्स रेट में कोई कंसेशन अनाउंस नहीं किया, और इसके लिए फिलहाल कोई इम्पैक्ट मुझे नजर नहीं आता। बट यस, आप इसके लिए मैनेजमेंट रिप्रेजेंटेशन ले सकते हैं, हो सकता है कि कोई आपकी सब्सिडियरी विदेश में हो और विदेश में टैक्स रेट में कटौती हुई हो, तो उसके हिसाब से इफेक्टिव टैक्स रेट पर इम्पैक्ट आ सकता है। इसके लिए भी मैं डू लिखूंगा, क्योंकि मैनेजमेंट से आपको रिप्रेजेंटेशन लेना है कि वेदर एडिशनल डिस्क्लोजर्स हैव बीन गिवन इन फाइनेंशियल्स एंड ऑल। फिर उसके बाद आता है NDAS 36, इंपेयरमेंट ऑफ नॉन फाइनेंशियल एसेट्स, या AS 28, रिगार्डिंग इंपेयरमेंट ऑफ फाइनेंशियल एसेट्स। सो वेदर इंपेयरमेंट टेस्टिंग इज डन फॉर नॉन फाइनेंशियल एसेट्स लाइक प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है, बिल्डिंग्स हैं, उनका इंपेयरमेंट टेस्ट हुआ है कि नहीं हुआ। तो अगर इंपेयरमेंट टेस्ट हुआ है कि नहीं हुआ, ये आपको यस या नो में जवाब देना है, और इसका क्रॉस रेफरेंस आपको नोट्स टू अकाउंट से करना पड़ेगा, क्योंकि नोट्स टू अकाउंट के अंदर हम इंपेयरमेंट टेस्ट की पॉलिसी बना लेते हैं। तो ये चीजें जो हैं वो नोट्स टू अकाउंट से क्रॉस रेफरेंस करते ही आपको मैनेजमेंट का रिस्पॉन्स चेक करना होगा। वेदर देयर आर एनी इंडिकेशंस ऑफ इंपेयरमेंट ऑफ एसेट्स, इफ यस वेदर दिस हैज बीन डेल्ट विद एप्रोप्रिएटली इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, ये हमने अपने पिछले क्वेश्चन में ही कवर कर लिया है। फिर हम बात करें NDAS 37 की, या AS 2090, इट इज अबाउट कंटिंजेंट लायबिलिटीज, प्रोविजंस एंड कंटिंजेंट एसेट्स, ये भी हमने कवर कर ही लिया है। ऊपर बेसिकली पूछना ये है मैनेजमेंट से, वेदर एनी कॉन्ट्रैक्ट्स हैव बिकम ऑनरस फॉर द रीजंस सच एज इंपोजिशन ऑफ पेनल्टी, इंक्रीज इन कॉस्ट ऑफ मटीरियल और लेबर, और एनी अदर सच रीजंस एज अ रिजल्ट ऑफ कोविड-19, इफ यस वेदर एप्रोप्रिएट प्रोविजन हैज बीन क्रिएटेड फॉर द सेम और नॉट। सो ऑलरेडी डिस्कस्ड इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ NDAS और AS ऑन लीजेस, तो ये तो केवल मैं सेमिनार के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूँ, ऑलरेडी डिस्कस। मैनेजमेंट से आपको जवाब लेना ही होगा, क्योंकि मैंने इसका एग्जाम्पल लीज से आपको समझाया, हो सकता है कुछ और कॉन्ट्रैक्ट्स भी हो अदर देन लीज जो ऑनरस हो गए हैं। इफ मैनेजमेंट इज अनेबल टू असेस वेदर द कॉन्ट्रैक्ट्स हैव बिकम ऑनरस और नॉट, वेदर मैनेजमेंट हैज डिस्क्लोज्ड द फैक्ट इन द फर्दर, वेदर मैनेजमेंट हैज डिस्क्लोज्ड दैट इट हैज असेस्ड एग्जीक्यूटरी कॉन्ट्रैक्ट्स विच आर ऑनरस ड्यू टू एडवर्स इंपैक्ट ऑफ कोविड। तो यानी कि सिंपल सी बात यह है कि अगर आप ऑनरस कॉन्ट्रैक्ट को असेस नहीं कर पा रहे हो, तो क्या ये वाली बात आपने नोट्स में डिस्क्लोज किया है कि नहीं किया है। इसके लिए हमारे पास फिर से आ जाता है SA 570, SA 560, और अगर हम AS की बात करें तो AS 129, और अगर हम NDAS की बात करें तो आ जाएगा NDAS 1 and 37। तो बेसिकली ये क्वेश्चन है आपका, टोटल 6 पेजों का क्वेश्चन है ये वाला, और ये क्वेश्चन मैं आपको सर्कुलेट करने के लिए मोहित जी को हैंड ओवर कर दूंगा। बट आई वुड सजेस्ट कि ऑडिट रिपोर्ट फाइनल होने से पहले क्वेश्चन आप मैनेजमेंट से ले लें और इसको प्रॉपरली डॉक्यूमेंट भी कर लें। आई बिलीव ये क्वेश्चन सबको क्लियर है, इसमें कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ लीजिए। मैं इसके अंदर आगे बढ़ता हूँ, दूसरी फाइल देखिएगा नोट्स टू अकाउंट्स की, इसमें जो नोट्स टू अकाउंट है मैं आपको ये फाइल सर्कुलेट करने के लिए भेज दूंगा। इस इन नोट्स टू अकाउंट्स के अंदर मैं केवल पहला पॉइंट कवर कर रहा हूँ, क्योंकि जो पहला पॉइंट है ये AS और NDAS सभी पर एप्लीकेबल है, तो उसको मैं पूरा पढ़ता हूँ, बाकी जो पॉइंट्स है केवल मैं आपको रेफरेंस दे दूंगा। आपका क्लाइंट चाहे AS फॉलो करता हो या NDAS फॉलो करता हो, आपको नोट्स टू अकाउंट के अंदर ये वाला नोट डालना चाहिए, यूज ऑफ एस्टिमेट्स एंड जजमेंट्स एस्टिमेशन ऑफ अनसर्टेनिटीज रिलेटिंग टू ग्लोबल हेल्थ पैंडेमिक फ्रॉम कोविड-19। आप हेडिंग बना लीजिएगा वहां पर नोट्स में यूजर एस्टिमेट्स एंड जजमेंट्स की, उसमें से हेडिंग बन जाएगी एस्टिमेट्स ऑफ अनसर्टेनिटीज रिलेटिंग टू द ग्लोबल हेल्थ पैंडेमिक फ्रॉम कोविड-19। ये लैंग्वेज अपने हिसाब से मोल्ड कर सकते हैं, मैंने ये लैंग्वेज यूज किया तो मैं ये लैंग्वेज आपको यहाँ पर पढ़ के बोलता हूँ। अब इस सब हेडिंग के नीचे आपको ये डिस्क्लोजर करना होगा, द कंपनी हैज कंसीडर्ड द पॉसिबल इफेक्ट्स दैट मे रिजल्ट फ्रॉम द पैंडेमिक रिलेटिंग टू कोविड-19 ऑन द कैरिंग अमाउंट्स ऑफ रिसीवेबल्स, अनबिल्ड रेवेन्यूज एंड इन्वेस्टमेंट्स इन सब्सिडीज। In developing the assumptions relating to the possible future uncertainties in the global economic conditions because of this pandemic, the company
as at the date of approval of these financial statements has used internal and external sources of information, including credit reports and the related information and economic forecasts. The company has performed sensitivity analysis on the assumptions used and, based on current estimates, expects the carrying amount of these assets will be recovered. The impact of COVID-19 on the company's financial statements may differ from that estimated as at the date of approval of these financial statements. So general note है जो generally सभी companies में आ जाएगा, जो AS compliant companies हो या Ind AS compliant companies हो. Point number second जो है ये बात करता है allowances for credit losses on receivables and unbilled revenue. तो ये वाली बात केवल उन companies पे लगेगी generally जो Ind AS तो कर रहे हैं. ये note आप पढ़ लीजिएगा, मैं आपको जो है file भेजूंगा. तीसरा disclosure आएगा revenue from operations का. तो revenue की मैंने बात अभी questionnaire में तो की थी, जो बात मैंने questionnaire में की है उसको notes में कैसे लिखना है उसकी लैंग्वेज ये है. मैं ये नोट पढ़ देता हूँ क्योंकि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस भी हर कंपनी पे लागू हो जाएगा, चाहे वो एएस कंप्लायंट हो इंड एएस कंप्लायंट हो. द कंपनी हैज इवैल्यूएटेड द इंपैक्ट ऑफ कोविड-19 रिजल्टिंग फ्रॉम द पॉसिबिलिटी ऑफ कंस्ट्रेंट्स टू रेंडर सर्विसेज व्हिच मे रिक्वायर रिवीजन ऑफ एस्टीमेट्स ऑफ कॉस्ट टू कंप्लीट द कॉन्ट्रैक्ट बिकॉज ऑफ एडिशनल एफर्ट्स ऑनरस ऑब्लिगेशंस पेनल्टीज रिलेटिंग टू ब्रीचेस ऑफ एग्रीमेंट्स एंड टर्मिनेशन और डेफरमेंट ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स बाय कस्टमर्स. The company has concluded that the impact of COVID-19 is not material based on these estimates due to the nature of pandemic. The company will continue to monitor developments to identify significant uncertainties relating to revenue in the future periods. तो जो revenue में लिखा जाता है ना कि future uncertainty अगर आ जाती है तो revenue आप reversal नहीं करोगे बल्कि इसका provision बनाओगे, उससे context में बात रखी हुई है. फिर point number 4 है financial risk management. ये Ind AS वाली companies के लिए लागू होता है, तो जिसकी कंपनी में भी इंडेक्स एप्लीकेबल होता है वो ये वाली बात को वहां पर इंकॉर्पोरेट कर सकता है. तो ये दोनों फाइल्स जो है ये काफी सिग्निफिकेंट फाइल्स हैं, आपको जब मिले तो प्लीज डू इंकॉर्पोरेट दीज फाइल्स, वन इन योर डॉक्यूमेंटेशन एंड सेकंड इन दी नोट्स टू अकाउंट्स. इससे पहले कि मैं लास्ट टॉपिक डिस्कस करूँ SA-701 का, आप एक प्रश्न हो तो आप पूछ लीजिए. सर मैं एक छोटी सी रिक्वेस्ट ये करूंगा कि आफ्टर द एंड ऑफ द सेशन आप ना एक बार थोड़ा सा डॉक्यूमेंट्स के बारे में बता देना कि एट द साइनिंग ऑफ बैलेंस शीट विच डॉक्यूमेंट शुड बी इन द हैंड ऑफ ऑडिटर्स, जैसे कि रिप्रेजेंटेशन लेटर हो या एंगेजमेंट लेटर एक्सचेंज करना है या एनी अदर डॉक्यूमेंट विच इज द की डॉक्यूमेंट. समझ गया आपकी बात, मैं लास्ट में कवर करूंगा. ठीक सर, तो मैं अभी पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में वापस आता हूँ. हेलो, हाँ सर मैं पवन शर्मा, और मेरा टेक्स्ट में कुछ कंस्ट्रेंट था तो मैंने आपको ये पूछना चाहता था कि एक बार पीयर रिव्यू रिपोर्ट्स में प्रोग्राम में आपने कहा था कि जो सेक्टर रिपोर्ट्स है वो मैनेजमेंट मना कर देता है, तो उसको कैसे हमको एक्सेस करना है, वो भी जरा फॉर द बेनिफिट ऑफ द मेंबर्स जरा प्लीज पवन जी. कौन सी रिपोर्ट्स मैनेजमेंट मना कर देते हैं? सेक्रेटरियल रिकॉर्ड्स. अच्छा अच्छा ठीक है, समझ गया. मैं कवर कर लेता हूँ उसको. हाँ जी, थैंक यू थैंक यू. तो अभी हम दो एजेंडा से बात करते हैं. पहले मैं कवर करता हूँ थोड़ा सा SA-701, और SA-701 कवर करने के बाद हम फिर बात करेंगे जो पवन जी ने अभी क्वेरी उठाई है कि सेक्रेटरियल रिकॉर्ड्स अगर कंपनी मना कर दे तो क्या किया जाएगा. और मैं जरा पावर पॉइंट लेकर आता हूँ यहाँ पर. पावर पॉइंट आपको जब नजर आ जाए तो मुझे कंफर्म कर दीजिएगा, फिर हम आगे बढ़ते हैं. पावर पॉइंट नजर आ रही है सर SA-701. ओके, तो लेट अस डिस्कस SA-701, बट इसकी थ्योरी पढ़ने से पहले जरा इसका छोटा सा एक लेमैन व्यू देखते हैं कि लेमैन में इसका मतलब क्या है. मान लीजिए कंपनी है RST लिमिटेड, इसका है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, जिसके अंदर मान लेते हैं हाइपोथेटिकली 12 डायरेक्टर्स हैं, हालांकि इसका कोई लेन-देन नहीं होगा 12 डायरेक्टर्स का मेरे इलस्ट्रेशन में, और मान लेते हैं इस कंपनी ने बनाया है अपना ऑडिट कमेटी. जो ऑडिट कमेटी है इसके अंदर मान लेते हैं कि आउट ऑफ अबव 12 3 डायरेक्टर्स प्लस 1 इंडिपेंडेंट डायरेक्टर इज देयर इन सच कमिटी.
ना अभी क्या हुआ कि सोनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी, ऑडिट कमेटी भी है। तो मसला क्या है यहाँ पर, मसला ये है, मैं जैसे बोल रहा हूँ लेमन के रूप में समझते हैं ऐसे, व्हाट इज द मेन पॉइंट है, द मेन पॉइंट इज डोंट यू थिंक दैट डिस्कसिंग ड्राफ्ट ऑडिट रिपोर्ट एंड फाइंडिंग्स मेड बाय द ऑडिटर बिफोर इशूइंग फाइनल ऑडिट रिपोर्ट विल अचीव पर्पज ऑफ ऑडिट इन राइट स्पिरिट। देखिए मतलब क्या है इसका, मेरे क्वेश्चन का यहाँ पर, बीइंग ऑडिटर्स हम कोई फॉल्ट फाइंडिंग पर्सनालिटीज तो है नहीं, आवर जॉब इज नॉट टू इनटू फॉल्ट फाइंडिंग कल्चर, आवर रोल इज अ ड्यूअल रोल, फर्स्ट रोल इज टू एनहांस द क्रेडिबिलिटी ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एंड सेकंड रोल इज टू एक्सप्रेस ट्रू एंड फेयर व्यू अबाउट द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। नाउ इफ आई कम टू द फर्स्ट रोल, द फर्स्ट रोल इज दैट वी शुड हैव द रोल ऑफ एनहांसिंग क्रेडिबिलिटी ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। नाउ बीइंग ऑडिटर्स How can we enhance credibility of financial statements? Because we cannot draft financial statements. So उसका तो ध्यान में रखते हुए अब मसला ये उठा कि मान लीजिए मैं ऑडिटर हूँ, मैंने अपनी ऑडिटिंग की ऑडिट रिपोर्ट बनाई, कुछ ऑब्जर्वेशन मेरे सामने आई और ऑब्जर्वेशन में हाइपोथेटिकली मान लेते हैं कि मुझे ये लगा पता कि कंपनी ने इन्वेंट्री का वैल्यूएशन लीफो बेस पर कर रखा है। अब हम सभी ये जानते हैं कि लीफो बेस पर वैल्यूएशन परमिटेड नहीं है। सवाल यहां पर उठता है कि मेरे लिए बेहतर क्या होगा, कि क्या मैं ऑडिट रिपोर्ट क्वालिफाई कर दूं या मैं मैनेजमेंट से जाके बात करूं और कहूं कि भाई आपने जो इन्वेंट्री वैल्यूएशन है पर कर रखा है जो कि ठीक नहीं है, आप इसको फीफो पर या वेटेड एवरेज कॉस्ट पर कर लीजिए। तो मेरा अपना कहना है कि ज्यादा बेहतर ये होगा कि इंस्टेड ऑफ क्वालिफाइंग द रिपोर्ट मैनेजमेंट के पास जाकर कहा जाए कि भाई इन्वेंट्री वैल्यूएशन मेरा ठीक करवाइए। अगर मैनेजमेंट इन्वेंट्री वैल्यूएशन मेरा ठीक करा लेती है तो सही मायनों में वी हैव फुलफिल्ड द रोल ऑफ एनहांसिंग द क्रेडिबिलिटी ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। लेकिन जैसे मैंने कहा कि हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स खुद तो रिवाइज नहीं कर सकते, खुद तो ठीक नहीं कर सकते, तो मैनेजमेंट को जाके बोला कि भाई आपको ठीक करा लो। मैनेजमेंट ने इन्वेंट्री करा लिया तो मैं क्लीन रिपोर्ट इशू कर दूंगा, ठीक नहीं कराया तो मैं क्वालिफाइड रिपोर्ट इशू कर दूंगा। अब इसी वाली थीम के ऊपर हमारे पास आता है SA-701, वो बात और है, ये बात नोट करने वाली भी है। SA-701 केवल और केवल लिस्टेड कंपनीज पर एप्लीकेबल है, सभी कंपनीज पर एप्लीकेबल नहीं है। अब क्या ने मेथड तो ठीक कर दिया, जैसे ठीक कर दिया मेथड ऑफ वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंटरी तो मेरी ऑडिट रिपोर्ट भी क्वालिफाइड से अनक्वालिफाइड हो जाती है। तो इसी संदर्भ में हमारे पास आता है SA-260। SA-260 कहता है कि आप ड्राफ्ट ऑडिट रिपोर्ट ड्राफ्ट फाइंडिंग्स मैनेजर से डिस्कस कर लें। अब मैं थोड़ा करेक्ट करता हूं अपने आपको, मैनेजमेंट से डिस्कस करने की बजाय दोज चार्ज्ड विद गवर्नेंस से डिस्कस कर लें, यानी कि जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, ये जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं एज पर SA-260 इनको क्या बोला जाता है, दे आर कॉल्ड एज मैनेजमेंट। और जो ऑडिट कमेटी है इसको SA-260 के हिसाब से क्या बोला जाता है, दोज चार्ज्ड विद गवर्नेंस, यानी कि TCWG। अब SA-260 क्या कहता है हमें, SA-260 कहता है कम्युनिकेट सर्टेन मैटर्स विद TCWG। मैं यहां पर कुछ वर्ड्स हाईलाइट करता हूँ, सर्टेन मैटर्स विद TCWG, फाइनल ऑडिट रिपोर्ट इश्यू करने से पहले आप कुछ मैटर्स जो है TCWG से डिस्कस कर लीजिए। अब यहां पर एक बात और ध्यान रखने वाली है कि जो सर्टेन मैटर है नॉट ऑल द मैटर्स आर सिग्निफिकेंट फॉर इंटीरियर Some are material but confidential.
तो कुछ मैटर्स तो ऐसे हो सकते हैं जो आपने बातचीत की पीसीडब्ल्यूसी से मटेरियल है, कुछ ऐसे हो सकते हैं जो कॉन्फिडेंशियल हैं और मटेरियल भी हैं। तो सवाल उठता है कि क्या सारे मैटर्स में डिस्कस करूंगा पीसीडब्ल्यूसी से? आंसर इज यस, मैटर्स आपने सारे डिस्कस करना है पीसीडब्ल्यूसी से। लेकिन अब SA-701 क्या कहता है? SA-701 कहता है कि जो मैटर्स आपने TCWG से डिस्कस किए वो मैटर्स आप अपनी ऑडिट रिपोर्ट में बताएं। आई रिपीट, SA-701 कहता है कि जो मैटर्स आपने TCWG से डिस्कस किए वो मैटर्स आप अपनी ऑडिट रिपोर्ट में ही बताएं। तो क्वेश्चन उठता है कि क्या मैंने अगर 100 मैटर्स डिस्कस किए हैं, मटेरियल, कॉन्फिडेंशियल, इमटेरियल, ऑल दीज मैटर्स, क्या सभी के सभी मैटर्स में ऑडिट रिपोर्ट में बता दूं? आंसर इज नो। SA-701 कहता है कि जितने ही मैटर्स आपने TCWG से डिस्कस किए हैं उसमें से केवल और केवल वो चुनिंदा मैटर्स, वो सिलेक्टेड मैटर्स जो आपको इम्पोर्टेंट लगते हैं उनको ही आप अपनी ऑडिट रिपोर्ट बताएंगे। दैट मींस ओनली दोज मैटर्स व्हिच आर कंसीडर्ड सिग्निफिकेंट बाय द ऑडिटर इन हिज प्रोफेशनल जजमेंट शैल बी डिस्क्लोज्ड इन द ऑडिट रिपोर्ट एज की ऑडिट मैटर्स। तो जो शब्द है की मींस सिग्निफिकेंट मीनिंग देयर बाय, SA-701 क्या कहता है? दोज मैटर्स दैट इन ऑडिटर्स प्रोफेशनल जजमेंट were of most significance in the audit of financial statements of current period are known as key audit matters. Key audit matters are selected from matters communicated with dosha with governments. So step number one क्या हो गया यहाँ पर? अगर हम इसको और थोड़ा सा आसान कर दें, step communicate as per SA-260 with TCWG. स्टेप टू क्या हो गया आपका? सिलेक्ट सिग्निफिकेंट दैट इज की मैटर्स आउट ऑफ स्टेप वन। स्टेप थ्री क्या हो जाएगा? रिपोर्ट स्टेप टू मैटर्स इन ऑडिट रिपोर्ट बिलो separate heading key audit matters। ये तीन स्टेप्स में काम खत्म हो जाता है। अब इसमें कुछ नोट्स हैं। नोट्स क्या हैं? SA-701 इज एप्लीकेबल ओनली टू लिस्टेड कंपनीज इफ कंपनी is not having audit committee then board of directors and board of directors is management as well as PCWG। हालांकि लिस्टेड कंपनीज में ये संभव नहीं है कि ऑडिट कमेटी ना हो, बट अगर अज्यूम करें कि लिस्टेड कंपनीज के अलावा किसी पे एप्लीकेबल होता तो एज पर 260 वहां पर अगर ऑडिट कमेटी नहीं है तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को ही TCWG भी कहा जाता है। अब आपके सामने एक सवाल है। सवाल ये है कि जब मैं कहता हूं कि की ऑडिट मैटर्स को आप डिस्क्लोज करेंगे तो क्या केवल की ऑडिट मैटर्स डिस्क्लोज करने से काम चल जाएगा? आंसर इज नो। इंस्टीट्यूट कहता है अलोंग विद रीजंस, यानी कि आप किसी मैटर को की मैटर क्यों बोल रहे हैं उसकी रीजन बताएंगे। So you have to disclose two things, one is key audit matter and second is the reasons why you have considered the matter as key audit matter. So jab isko report kiya jata hai to kuch ye format ho jata hai. To maan lo report hai, audit report mein heading banega aapka key audit matters. Ye ek standard language hai jahan par aap define kar rahe hain ki what is key audit matter and aapki is bare mein responsibility kya hai. Ye standard language likhne ke baad aapko kuch ye table banana hota hai. Table ke andar jo left side hoti hai wo hoti hai key audit matter, और साथ में लिखा जाता है इसके अंदर हाउ आवर ऑडिट एड्रेस विद द की ऑडिट मैटर। तो मेरे पास जो सामने स्क्रीन पे एग्जांपल है वो रेवेन्यू का है कि रेवेन्यू को मैंने माना की मैटर और उसको मैंने डील कैसे किया वो मैंने लिख दिया राइट हैंड साइड में। तो ये जो लैंग्वेज है इस तरह की खुद बनानी पड़ेगी, लेकिन जो फॉर्मेट है ये आप अडॉप्ट कर सकते हैं किसी भी एनुअल रिपोर्ट से, बट लैंग्वेज खुद बनानी पड़ेगी और इसके लिए जो स्टैंडर्ड है वो हमारा SA-701 है। SA-701 एक बात और बोलता है, कम्युनिकेटिंग की मैटर्स in the audit report is not a substitute for disclosures regarding financial statements as per financial reporting framework. Isko matlab kya hua ki keval isliye ki auditor ne kuch baatein
की और ग्राफ पे रिपोर्ट कर दी है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप नोट्स टू अकाउंट्स के अंदर जो डिस्क्लोजर्स हैं वो नहीं करेंगे। नोट्स टू अकाउंट्स का डिस्क्लोजर अलग चीज है, मैनेजमेंट करता है या टीसीडब्ल्यूसी करवाता है। ऑडिट रिपोर्ट पे डिस्क्लोजर ऑडिटर्स का टेस्ट है, तो इट इज नॉट अ सब्स्टिट्यूट फॉर एफआरएफ डिस्क्लोजर्स। दूसरी बात, कम्युनिकेटिंग की ऑडिट सब्स्टिट्यूट फॉर डिपॉजिट डिस्क्लेमर ओपिनियन। तो आपने किसी किसी आइटम को और क्वालिफाई किया या रिपोर्ट को एडवर्स रिपोर्ट किया या डिस्क्लेमर रिपोर्ट किया, तो वो सब्स्टिट्यूट नहीं होगा कैम के लिए। एंड फॉर रिपोर्टिंग गोइंग कंसर्न, सो गोइंग कंसर्न की रिपोर्टिंग अगर आप कर रहे हैं तो हो सकता है गोइंग कंसर्न अपने आप में की मैटर भी हो। तो अगर गोइंग कंसर्न अपने आप में की मैटर है तो गोइंग कंसर्न की रिपोर्टिंग करेंगे आप बिलो द हेडिंग मटेरियल अनसर्टेनिटी अबाउट गोइंग कंसर्न, और सब क्रॉस रेफरेंस देंगे आप की ऑडिट पैराग्राफ में। सो आई बिलीव ये वाली बात आपको होती है। इसमें कुछ खास बातें हैं, कुछ इलस्ट्रेशंस हैं। इलस्ट्रेशंस जो मैं अभी दिखाऊंगा आपको वो एसए 701 का हिस्सा नहीं है, लेकिन आप एक थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट समझिएगा। दो पैराग्राफ्स हैं एसए 701 के, एक पैराग्राफ आता है आपका, पैराग्राफ आता है पैरा 15। पैरा 14 कहता है डिस्पाइट बीइंग की मैटर नो डिस्क्लोजर इज रिक्वायर्ड इफ सच मैटर इज प्रोहिबिटेड बाय और सच मैटर डिस्क्लोजर इज अगेंस्ट पब्लिक इंटरेस्ट। यानी कि ऑडिटर की नजरों में कोई मैटर की मैटर होने के बावजूद उसको बोर्ड में की मैटर के रूप में डिस्क्लोज नहीं किया। कब? अगर तो उसको डिस्क्लोज करना लॉ या रेगुलेशन में प्रोहिबिटेड है या वो डिस्क्लोजर होना पब्लिक इंटरेस्ट के खिलाफ हो जाए। अब इसकी इलस्ट्रेशंस लेते हैं। पैरा 15 आता है डिस्पाइट बीइंग की मैटर नो सेपरेट रिपोर्टिंग एज की मैटर इज रिक्वायर्ड where you have expressed qualified adverse or disclaimer opinion or going concern। ये क्यों लिखा गया? डुप्लीकेशन की वजह से। अगर किसी चीज को आपने क्वालिफाई कर दिया तो की में इसको लिखाने की जरूरत नहीं है क्योंकि डिस्क्लोजर जो है वो डुप्लीकेट हो जाएगा। अब पैरा एक बार रेफरेंस को देखते हैं फिर से और एग्जांपल्स देखते हैं। पैरा 14 को फिर से देखिएगा। पैरा 14 क्या है? डिस्पाइट बीइंग की मैटर नो डिस्क्लोजर रिक्वायर्ड इफ प्रोहिबिटेड अंडर एनी लॉ रेगुलेशन और इफ इट इज अगेंस्ट पब्लिक इंटरेस्ट। इसके लिए तीन एग्जांपल्स हैं। पहला एग्जांपल देखिए, ABC Limited, a listed company, investigation by SFIO, and the investigation proceedings are not yet concluded as on 31st March 20. The statutory auditor has discussed this fact with TCWG and considered it as significant matter. The SFIO officials have undertaken a confidentiality under all the officers and employees of the company for preventing any such disclosure with respect to ongoing investigation. Whether this matter should be reported as scam as statutory auditor. जो कंपनी के ऑफिशियल्स हैं उनसे SFIO के एक डिक्लेरेशन ले ली कि जो भी ये चल रहा है इन्वेस्टिगेशन, इसमें जो फाइंडिंग्स हैं वो आप कहीं भी बाहर डिस्क्लोज नहीं करेंगे। तो अगर ऐसी कोई ऑफिशियल्स ले ली है तो सवाल ये उठता है कि बींग ऑडिटर मेरे पास तो हक है कि स्टैचुरली मैं मैनेजमेंट से बात करूंगा तो ये वाली इन्फॉर्मेशन सामने आएगी और उस मैनेजमेंट को ये बताना ही पड़ेगा। तो मैनेजमेंट ने मुझे बता दिया कि चल रही है इन्वेस्टिगेशन और ये वाली चीज की, तो सवाल ये उठता है कि क्या उस सूरत के अंदर ये वाली चीज मैं ऑडिट रिपोर्ट में एज की मैटर बता सकता हूँ? आंसर इज नो, क्योंकि यहाँ पर ये क्या हो रहा है, इट प्रोहिबिटेड बाय लॉ रेगुलेशन। क्योंकि प्रोहिबिशन है लॉ रेगुलेशन की वजह से, तो ये वाला ऐसा इन्वेस्टिगेशन का जो भी ऑब्जर्वेशन वगैरह है वह ऑब्जर्वेशन वगैरह में अपने ऑडिट मैटर पैराग्राफ में डिस्क्लोज नहीं करेगा। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, एबीसी लिमिटेड अ लिस्टेड कंपनी इज अंडर इन्वेस्टिगेशन बाय एसएफआईओ एंड इन्वेस्टिगेशन प्रोसीडिंग्स आर नॉट येट कंक्लूडेड एज ऑन 31st मार्च 2020। इंफॉर्मेशन अबाउट दिस इन्वेस्टिगेशन हैज ऑलरेडी बीन डिस्क्लोज्ड टू स्टॉक एक्सचेंजेस। आई एम्फसाइज हैज ऑलरेडी बीन डिस्क्लोज्ड टू स्टॉक एक्सचेंजेस बाय कंपनी इन टर्म्स ऑफ रेगुलेशन 30 ऑफ सेबी एलओडीआर। द स्टैच्युटरी ऑडिटर हैज डिस्कस्ड दिस फैक्ट विद टीसीडब्ल्यूजी and considers it as significant matter. Whether this matter should be reported as CAM, क्या आप वो CAM में report कर सकते हैं? Answer is no. अब तो CAM में report करने में दिक्कत ही नहीं है। दिक्कत क्यों नहीं है? The reason is कि आपने कोई prohibition नहीं डाली है disclosure के ऊपर और SEBI LODR के तहत आपने इसको already disclose कर भी दिया है। इस वजह से अगर यहाँ पर CAM आप disclose करते हैं तो कोई भी prohibition ना होने की वजह से कोई भी contravention भी नहीं होगा। Question number 3 देखिएगा, limited a listed company is engaged in manufacturing of heavy vehicles, combat equipments, defense equipment etc.
The company has awarded a contract to defense for supplying high-speed sustainable combat tanks during the year. The revenue from such contract accounts for around 25% of total revenue of the company. The statutory auditor has discussed this fact with PCWG and considers it as significant matter. Whether this matter should be reported as scam by statutory auditor. So Ministry of Defense ne tanks khareedne ka order de diya apni company ko. Auditor ko laga ki key matter hai discuss karna chahiye. Earlier discuss kya isko audit report mein disclose kiya jayega. Answer is no because it will be against public interest. Public interest ke khilaf kyon ho raha hai? Aisa nahi hai ki tanks ka contract public interest ke khilaf hai. Disclosure iska interest ke khilaf ho sakta hai. Jo audit report hai ek baar file ho jaye aur usi mein to ban jata public document. Even the enemy country can download the annual report and the audit report and can go through the key matter to get an idea about defense mechanisms and defense contracts of the company. So, इसी वजह से public interest के खिलाफ मानते हुए इसका disclosure CAM में करने की आवश्यकता नहीं होगी. तो key audit matter के लिए आप अपने सवाल अगर मुझसे पूछ लीजिए, इसके बाद मैं दो topics और cover करता हूँ. एक तो जो पवन जी ने कहा secretarial records के लिए और दूसरा जो अभी एक suggestion था मोहित जी का documentation मुझे क्या करना. सवाल अगर आपको हो मीनवाइल तो आप उससे पूछ सकते हैं. मैं जो पवन जी का सवाल था उसको पहले टाइप करता हूँ यहाँ पर, आप उसके ऊपर अपना व्यू दीजिएगा, फिर मैं उसका सॉल्यूशन बताता हूँ क्या होगा. मान लीजिए कंपनी है आरएसटी लिमिटेड, इट इज सब्जेक्टेड टू secretarial audit under section 204 of Companies Act. The auditor asks for secretarial audit report from our minute books and the like from the company. The company denied to provide the same. Now the question is, can the auditor be denied such records? So is there any law, any provision which says that auditor is not having any access to minute books or secret audit report of the company? Aapka view kya hai is bare mein? Agar aap kehte hain company se ki bhai apne minute book dikhaiye, company ka bhi minute book to nahi dikhayenge, to kya us case ke andar ऑडिटर को ये कहा जाएगा कि मिनट बुक नहीं दिखाएंगे, तो इज इट राइट? कैन ऑडिटर बी डिनाइड दीज थिंग्स? मैं आपको हिंट दे देता हूँ. हिंट के लिए वी हैव सेक्शन नंबर 143 एंड सेक्शन 128. मोहित जी आपका कोई व्यूज बारे में? नहीं सर, मेरा सर कुछ भी नहीं सर. ये तो वही जो सेलिब्रिटी वाला जवाब हो गया, नो कमेंट्स. देखिए इसमें सोचने वाली बात है कि व्हाट आर दी पावर्स एंड ड्यूटीज ऑफ ऑडिटर्स. और जब हम पावर्स एंड ड्यूटीज की बात करते हैं तो हमारे पास जो सेक्शन आता है वो आता है सेक्शन नंबर 143. और सेक्शन नंबर 143 की जब हम बात करते हैं तो उसमें सेक्शन नंबर 143(1), सेक्शन नंबर 143(2) एंड नंबर 143 काफी सिग्निफिकेंट हो जाता है. मैं इसके अंदर केवल और केवल मेन बात है उसको हाईलाइट करता हूं. पहली बात तो इसका आंसर होगा वो हो जाएगा नो. अब नो क्यों हो जाएगा? उसके पीछे बहुत बड़ी वजह है, वो है ऑडिटर स्पाइड पावर्स. आपके पास अगर बेयर एक्ट हो या बेयर लॉ की कोई कॉपी रखी हो तो आप उसमें देखिएगा सेक्शन 143 सबसेक्शन 3 क्लॉज ए, इसमें बात लिखी गई है वेदर ऑडिटर हैज सॉट
necessary information and explanation. वहां पर जो वर्ड्स आ रहे हैं, दो वर्ड्स आ रहे हैं, एक आ रहा है इंफॉर्मेशन, एक आ रहा है एक्सप्लेनेशन. अब जो वर्ड्स है इंफॉर्मेशन एंड एक्सप्लेनेशन, पूरे कंपनीज एक्ट में डिफाइंड नहीं है, लेकिन हमारे पास इसके लिए आ जाता है एसए 500 एंड एसए 580. एसए 500 एसए 580 जो है ये हमारी हेल्प कर सकते हैं. एसए 500 जो बात करता है वो बात करता है ऑडिट एविडेंस की, और जो ऑडिट एविडेंस है इसी को हम बोलते हैं इंफॉर्मेशन. एसए 580 बात करता है एमआरएल की, इसको ही हम बोलते हैं एक्सप्लेनेशन. और हमारे पास आता है सेक्शन नंबर 140 सबसेक्शन 3 एंड सबसेक्शन 9-10. ये क्या बोलते हैं, एसेस नीड टू बी कंप्लाइड विद मैंडेटरीली. इसका मतलब क्या हो गया, ऑडिटर्स हैव वाइड राइट्स टू हैव एक्सेस नॉट ओनली टू बुक्स ऑफ अकाउंट्स बट टू बुक्स एंड पेपर्स एज वेल. अगर आप की डेफिनेशन देखेंगे तो बुक्स एंड पेपर्स के अंदर मिनट्स भी आते हैं. अच्छा, इसके अंदर भी कहानी खत्म नहीं होती है. जो ये मसला है ये कोई नया मसला नहीं है, ये मसला बहुत पहले कंपनी लॉ के अंदर उठ चुका है, और उसके अंदर हमारे पास जजमेंट आया था इन न्यूटन वर्सेस बर्मिंघम आर्म्स कंपनी. इसमें कहा गया था The auditors scope cannot be limited by management. तो घूम फिर के जो बात आती है सिंपल शब्दों में वो ये आती है कि अगर आप सेक्रेटरियल ऑडिट रिपोर्ट मांगते हैं, मिनट बुक्स मांगते हैं, तो उस केस में कंपनी आपको मना करती है तो गलत करती है, बिकॉज दे कांट डू सो लीगली. मैं एक बार ये थोड़ा सा सेट करके आपको वापस प्ले कर देता हूँ. देखिए जस्ट गिव मी अ मोमेंट. सिंपल सी बात आपके सामने लिखी हुई है. तो पवन जी, मुझे लगता है कि क्लैरिटी हो गई होगी आपको. लीगली इट इज नॉट अलाउड टू कंस्ट्रेंट द स्कोप ऑफ ऑडिटर्स. जैसे कि एब्सोल्युटली क्लियर हो गई है, लेकिन वो सेक्शन 128 का भी शायद आपने जिक्र किया था, उसको भी एक बार पढ़ा था. हाँ सर, वो इसलिए किया था ना, तो ये 143 नंबर सेक्शन आ रहा है ना आपके पास, इसके अंदर बुक्स एंड पेपर्स का रेफरेंस आता है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ. जो बुक्स एंड पेपर्स हैं दीज आर रेफर्ड इन सेक्शन 128. तो और 140 लिखा ही है कि बुक्स ऑफ अकाउंट्स एंड पेपर्स को आप एक्सेस कर सकते हो. तो स्पेस को मैंने लिखा नहीं था. तो अगर आप देखेंगे सेक्शन 128, सेक्शन 128 का सबसेक्शन 1 आता है, उसमें दो चीजें लिखी हैं. एक लिखा है बुक्स ऑफ अकाउंट्स और फिर लिखा है बुक्स एंड पेपर्स. और जब आप डेफिनेशन देखेंगे तो सेक्शन नंबर 2 क्लोज नंबर 12 और क्लोज नंबर 13, इसमें बुक्स ऑफ अकाउंट्स एंड बुक्स एंड पेपर्स को डिफाइन किया गया. तो बुक्स एंड पेपर्स के अंदर मिनट्स, वाउचर्स, डॉक्यूमेंट्स, ये सब एग्रीमेंट्स भी शामिल किए गए. ठीक है पवन जी, मैं आगे बढ़ूं? एम्प्ली एंड एब्सोल्युटली क्लियर, थैंक यू. तो मोहित जी, एक आपका सवाल था डॉक्यूमेंटेशन कौन कौन सा रखना चाहिए, तो मैं डॉक्यूमेंटेशन की लिस्ट बना देता हूँ. यस सर. चाहे तो उसको कॉपी कर लीजिए, साथ साथ स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा. तो पहला तो है एमआरएल,
इस साल के लिए कोविड प्लस गोइंग कंसर्न प्लस एस्टिमेट्स ऑफ एनआरवी फॉर इन्वेंट्री प्लस फिजिकल स्टॉक टेकिंग, ये मुझे एमआरएल लेना है। दूसरी बात करें तो मेरे को लेना है एक्सटर्नल इंफॉर्मेशंस विद रिस्पेक्ट टू एमएसएमई। एक चीज मैं और लिख देता हूँ यहाँ पर, एमआरएल मुझे लेना होगा यहाँ पर मोराटोरियम गिवन एंड गिवन बाय आरबीआई एंड अवेल्ड बाय द कंपनी। एक्स्ट्रा कंफर्मेशन लेना है मुझे एमएसएमई से, समरी डेटर से प्लस समरी क्रेडिटर से प्लस बैंक से इफ फैसिलिटी इज अवेलेबल प्लस लेसर प्लस लेसी लेसी से जो मुझे लेना है कंफर्मेशन लेना, सॉरी विद रिस्पेक्ट टू चेंजेस इन लीज एग्रीड अरेंजमेंट्स अगर हम आ जाए तो हमें इसमें मैं एक चीज यहीं पर ऐड कर देता हूँ बस, सब्सिक्वेंट इवेंट्स और लेना है मुझे लिटिगेशन इफ एनी इनवोकेशन ऑफ फोर्स मेजर क्लॉजेस। कॉन्ट्रैक्ट में फोर्स मेजर क्लॉज है इनवोक कर दिया हो, इनवोकेशन ऑफ पेनल्टी क्लॉजेस लिक्विडिटी डैमेजेस क्लॉजेस फॉर डिले इन प्रोजेक्ट कंप्लीशन और इसके अंदर एक स्पेशल नोट है, ये मेरे को अभी क्लाइंट्स को ऑडिट करते हुए नजर आया, हालांकि ये पॉइंट वन में कवर करना चाह रहा था मैं लेकिन इसको अलग से कवर करूंगा। सेक्शन 115 ए की वजह से ड्यू रेट्स इफ अडॉप्टेड, इसका इसकी वजह से अगर आपका मैट क्रेडिट रिवर्स हुआ है इसका भी एमआरएल चाहिए होगा अपने को विद कंप्यूटेशन। और अगर हम बात करें SA710 लास्ट ईयर ऑडिट रिपोर्ट इफ क्वालिफाइड एडवर्स डिस्क्लेमर चेक वेदर दिस ईयर करेक्टिव एक्शन हैज बीन टेकन और नॉट, शेड्यूल 3 investments long term and short term bifurcation।
सो मोटा मोटी डॉक्यूमेंटेशन यही है इसके अंदर, मैनेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन है, ये वो कवर किया है जो बिकॉज ऑफ कोविड हमें सोचना होगा, बाकी डॉक्यूमेंटेशन बड़ा सब्जेक्टिव है, केस टू केस बेसिस के ऊपर चेंज होता रहेगा। 115BAA जो है कोविड के संदर्भ में तो नहीं है, बट दिस कुड बी यूजफुल व्हेन वी कंप्यूट डेफर्ड टैक्स एसेट एंड लायबिलिटी एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स एंड रूल्स। तो मोहित जी से तो यही है, और कोई क्वेरी हो या कोई सजेशन हो तो बताइए। थैंक यू कमल जी, किसी भी पार्टिसिपेंट की कोई भी क्वेरी अगर है तो प्लीज अनम्यूट करके क्वेश्चन पूछ लीजिए। Okay, I believe there are no more queries. So I really thank Kamalji for such a wonderful deliberation. He has not only guided us कि हमें क्या-क्या disclose करना है, कैसे-कैसे check करना है, कैसे disclose करना है, but practically in the live presentation he explained us with the realistic queries and he also informed us कि किस-किस तरीके से situations आ सकते हैं, how we have to give disclosures और किन-किन sections का और auditing and accounting standards को हमें refer करना है। So I will arrange this PowerPoint as well as that questionnaire, COVID questionnaire from Kamalji and will send to all the participants. So thank you Kamalji, thank you all the participants, thank you very much. Thank you Mohiji, it was lovely interacting with you all. Have a nice evening, take care of yourself. Thank you sir. Thank you.